सर आई थिंक वी शुड स्टार्ट ना। अब लोग आते रहेंगे और कारवाई यही चलता रहेगा। हम लोग लेट नहीं कर सकते। आई एम ऑडिबल। आई एम ऑडिबल। गुड इवनिंग एवरी वन। हमारे सर आज की जो वर्कशॉप का टॉपिक है डाटा एनालिसिस स्टैटिकल एप्लीकेशन। हमारे साथ डॉक्टर आजम साहब जुड़ चुके हैं फ्रॉम फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिक्स अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़। आई वॉन्ट टू introduce him. Dr. Azam did MSc in 2011 from Aligarh Muslim University, Aligarh. During the his course, he was awarded merit scholarships. Subsequently, he joined the research and completed PhD in 2016. Later, he joined as a research officer in Jaipuria Institute of Management, Lucknow from July 2018. Now he is working as an assistant professor in Department of Statistics and Operations Cell Operation Research, Aligarh Muslim University, Aligarh. He is area of research order statistics, record and generalized order statistics. He has got published 22 research paper. In international reputed journal, he has attended several international national conferences in India and presented research paper. So, thank you, sir. Thank you very much for coming for this session. So, I want to invite you, sir, on this workshop. So, kindly start your presentations, your lectures. सर हमारे साथ पहले भी कई बार जुड़ चुके हैं और आज भी जुड़े हैं। आपका लेक्चर ज़रूर सब लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था पिछली बार, और इस बार भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आपको बहुत ही तजुर्बा है, तो सर उससे मैं गुजारिश करूँगा सर कि अब लोग आते रहेंगे, जितने भी आ गए हैं हम लोग शुरू करते हैं क्योंकि टाइम इज हो गया है। तो सर लेट स्टार्ट सर। थैंक यू रफीक साहब फॉर कंसीडरिंग मी एज ए रिसोर्स पर्सन फॉर दिस इम्पोर्टेंट टॉपिक डेटा एनालिसिस एंड स्टैटिस्टिकल एप्लीकेशन। हियर वी सी दैट A slide is audible. Sorry, slide is visible. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, I am Dr. Mohammad Azam Khan from Department of Statistics and Operation Research. I am working as an assistant professor in this department. So, here we consider the software for statistical analysis. That is SPSS. तो हम यहाँ पर SPSS analysis purpose के लिए use करेंगे to find the results, and we use many statistical techniques. Try to teach you, try to at least I will try to give my 100% and whatever I have, so I will try to give you within the limited time. So what is SPSS? In these days, it is very important for your research aspect that when you submit your paper, तो जब आप paper submit करते हैं as a research scholar, तो सबसे पहला उसमें rejection कभी कदार maximum times ये देखने को मिला है, तो वो कहते हैं कि आपने कुछ ऐसा data के साथ analytical work नहीं किया है, either you have to make charts or some test, आपने कुछ ऐसा apply नहीं किया है। तो in these days
statistical analysis is where plays an important role for to publish any research paper. अब ये डिमांड भी हो चुकी है, आप किसी भी चीज से सॉफ्टवेयर की को यूज करके आप एनालिसिस कर सकते हैं. आइदर यू हैव टू यूज SPSS और आप यूज कर सकते हैं R, Python, जिससे भी आप यूजर फ्रेंडली हो, जिससे भी आप जो हेल्पफुल हो आपको, आप यूज कर सकते हैं. तो यहाँ हम कंसीडर करेंगे SPSS. SPSS इज अ स्टैटिस्टिकल पैकेज फॉर द सोशल साइंस. सो इट इज यूज टू जनरेट सम रिपोर्ट चार्ट्स एंड प्लॉट्स ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशंस. It's useful to know the trends and descriptive statistics and complex statistical analysis. So step by step, agar hum chalenge, to dekhte hain yahan par ki first how to deal with SPSS. SPSS ke saath hum kis tarah deal karenge. Abhi sabhi ko awaaz aa rahi hai meri? Am I audible? Yes, sir. Okay, thank you. मैं स्लाइड से ज्यादा मैं SPSS भी आपको पैरेलल शो करता रहूंगा, आपको कोई इशू ना हो. तो पैरेलल मैं आपको SPSS भी बताता चलूंगा. तो SPSS फर्स्ट यू व्हेन यू क्लिक ऑन SPSS, जब आप SPSS ओपन करेंगे तो आपको एक फाइल मिलेगी, जिसमें फाइल के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे कि स्टार्ट करेंगे SPSS को. देन यू क्लिक ऑन ऑल प्रोग्राम्स SPSS फॉर विंडोज एंड SPSS. SPSS जब आप क्लिक करेंगे then you get this type of window. तो आपको कुछ इस तरह की विंडो मिलेगी. इस तरह से आपको कमांड मिलेगी, that is first one is run the tutorial, second one is type in data, third one is run in existing query, fourth one create new query, and last one is open an existing data source. Just click on type in data. तो आप type in data पर आप क्लिक कर सकते हैं. तो type in data पर आप जब क्लिक करें then okay. जब okay करेंगे आपको इस तरह से दो फाइल सिंगल एक विंडो ओपन होती मिलेगी. यानी आपके पास इस तरह से जब आप क्लिक करेंगे टाइप इन डेटा सेट पर तो आपके पास एक विंडो ओपन होगी, जिसमें लेफ्ट हैंड साइड पर दो चीज आपको दिखेंगी. टू थिंग्स आर देयर, डेटा व्यू एंड वेरिएबल व्यू. दीज टू विंडो, दीज टू सेक्शंस आर मोस्ट इंपॉर्टेंट टू क्रिएट योर डेटा सेट, टू क्रिएट योर वेरिएबल्स एंड डेटा सेट. कुछ भी आपके जो भी वेरिएबल्स होंगे वो आप यहाँ पुटअप कर सकते हैं. तो यहाँ पर दो आपको विंडो मिलेगी, एक होगी डेटा व्यू एंड द सेकेंड वन इज वेरिएबल व्यू. डेटा व्यू वेरिएबल व्यू अगर मैं आपको शो करूँ SPSS फाइल पर, देखिए ये न्यू फाइल है, तो हमारी डेटा फाइल है. आपके पास इस तरह से जब आप डेटा ओपन करेंगे SPSS तो आपके पास कुछ इस तरह से SPSS फाइल ओपन होगी. तो देखिए यहाँ पर एक डेटा व्यू मैं क्लिक कर रहा हूँ, लेफ्ट हैंड साइड पर एक डेटा व्यू ऑप्शन है एंड द नेक्स्ट वन इज वेरिएबल व्यू. सो व्हाट इज डेटा व्यू, डेटा व्यू क्या है और वेरिएबल व्यू क्या है. वेरिएबल व्यू मींस हाउ मेनी वेरिएबल्स यू हैव इन योर रिसर्च स्टडी, इन योर डेटा सेट कितने वेरिएबल्स हैं आपके पास. सपोज आपके पास जेंडर, सबसे पहले डेमोग्राफिक डेटा होता है, तो सबसे पहले अगर मैं डेमोग्राफिक नेम होगा, नेम आपका यहाँ पर नेम हो सकता है, एज हो सकता है, अगर हम बात करें मार्क्स हो सकते हैं, अगर हम इंटरेस्टेड हैं मार्क्स की स्टडी में तो मार्क्स हो सकते हैं. यानी जो भी वेरिएबल्स हैं, वॉट एवर बी योर वेरिएबल्स, यू कैन पुट इट हेयर वन बाय वन. अब जब आप क्लिक करेंगे वेरिएबल्स को तो यहां पर आपको कुछ चीजें मिलेंगी, नेम, टाइप, विथ, डेसिमल, लेवल, हाउ टू डील विथ दीज टाइप ऑफ वैल्यूज. यानी आप इनको किस तरह से डील करना है. नेम, नेम में आप सपोज आप इंटरेस्टेड है एज में, सो यू हैव टू पुट इट एज. आपके डेटा सेट में अगर एज है तो आप यहां क्लिक करेंगे, नेम लिखेंगे एज. टाइप, किस तरह का डेटा है. एज आपकी जनरली होती है, जब आप क्लिक करेंगे तो बाय डिफॉल्ट न्यूमरिक लेगा. एज आपकी न्यूमरिक वैल्यूज में, जस्ट क्लिक ऑन न्यूमरिक, तो न्यूमरिक क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे. एज जनरली यहां पर नेम में आपको इस चीज का एक चीज इंपॉर्टेंट है कि इट डज नॉट कंटेन स्पेस, स्पेसिंग नहीं लेता. जैसे एज ऑफ अ पर्सन, अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहूं एज ऑफ द पर्सन तो यहाँ पर इस चीज को वो कंसीडर नहीं करेगा. देखिए यहाँ शो कर रहा है वेरिएबल नेम कंटेन्स एन इलीगल कैरेक्टर, मींस हेयर स्पेसिंग इज नॉट अलाउड. तो यहाँ पर हमारे पास स्पेसिंग अलाउड नहीं है. तो नेम में आप कॉन्टिन्यूअस वे में शो करेंगे या ऐसी चीज शो करेंगे जस्ट इन अ शॉर्ट फॉर्म.
नेक्स्ट वन इज एज इज न्यूमरिक. सो टाइप, टाइप में आपका डेटा सेट कैसा है, न्यूमरिक है तो एज हमेशा न्यूमरिक होगी, तो न्यूमरिक में आपने शो कर दिया. अगर आपके पास यहाँ पर नेम होता तो आप यहाँ पर नेम करते क्लिक और यहाँ पर आ जाता स्ट्रिंग. सपोज जेंडर है, जेंडर अगर मेल फीमेल है, अगर आपके पास एक ऑप्शन होता जेंडर तो वो मेल फीमेल में होता है, तो स्ट्रिंग में हम यहाँ पर क्लिक करते स्ट्रिंग. लेकिन अगर हमारे पास न्यूमरिक है तो जो भी है हमारे पास आइदर इट इज न्यूमरिक और स्ट्रिंग, वी हैव पुट इट हियर. तो यहाँ पर हमारे पास न्यूमरिक है, सो वी कंसिडर एज एज ए न्यूमरिक. बाय डिफॉल्ट विथ, विथ ऑफ अ कैरेक्टर एट, बाय डिफॉल्ट एट लेता है, यानी जितने भी नेम में जितने भी वैल्यूज हैं वो विथ नंबर ऑफ कैरेक्टर्स को एट है, बाय डिफॉल्ट एट वैल्यू लेता है. डेसिमल यानी एज डेसिमल में होगी नहीं, अगर अगर आपके डेटा सेट में, डेटा सेट में डेसिमल्स हैं, एक डेसिमल है तो वन लगा दीजिए, पॉइंट के बाद वन वैल्यू है तो वन लगा दीजिए, वन कंसिडर कर दीजिए, टू है टू कंसिडर कर दीजिए, थ्री, यानी यू कैन इंक्रीज एज पर योर डेटा सेट. बट एज हमारे पास अगर जीरो है, कुछ नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट जीरो कंसिडर करेगा. व्हाट इज लेबल, लेबल को कैसे डील करेंगे. लेबल इज एन एक्सटेंडेड फॉर्म, यानी नेम, नेमिंग जो है उसको हम एक्सटेंडेड फॉर्म में अपने वेरिएबल को मेंशन कर सकते हैं, यानी आप अपने क्वेश्चन को यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं कंप्लीट वे में, यानी एज ऑफ द पर्सन यहाँ पर हम नोट कर सकते हैं. सपोज एज ऑफ द पर्सन. वैल्यूज, वैल्यूज क्या है, वैल्यूज, वैल्यूज में हम कोडिंग करते हैं जनरली. जैसे एज में अगर हम ग्रुप वाइज डिवाइड कर रहे हैं तब तो हम यहाँ लेबलिंग करेंगे, यहाँ पर वैल्यूज को हम कोडिंग करेंगे. अदरवाइज हम यहाँ पर अगर हमारे पास कोडिंग नहीं है, सपोज करिए कि आपके डेटा सेट में आपने जेंडर को भी कंसीडर किया है, तो जेंडर को आप जब कंसीडर करेंगे तो जेंडर को हमने 1-2 न्यूमरिक में कर दिया, और यहां पर क्या आ जाएगा हमारे पास, 1 को हम कर देंगे मेल, 1 एंड मेल, और 2 को कर देंगे फीमेल. अगर आपके डेटा सेट में है तो आप कोडिंग कर सकते हैं 1 फॉर मेल. तो जनरली यहां पर हम कोडिंग करते हैं, जो भी हमारे यस है तो 1 कर दिया, 2 को नो कर दिया, या जैसा भी हम करना चाहें उस चीज को हम यहाँ पे कंसीडर करेंगे, यानी कोडिंग जनरली हम करते हैं. मिसिंग, डेटा सेट में कितनी वैल्यूज मिसिंग है, अगर मिसिंग है तो मिसिंग को यहाँ से हम चेक कर सकते हैं कितनी वैल्यूज मिसिंग है, हम यहाँ से इजिली कंटेन कर सकते हैं. कॉलम्स में बाय डिफॉल्ट 8 कैरेक्टर्स लेता है, अलाइनमेंट लेफ्ट राइट, डेटा सेट को लेफ्ट राइट मूव करने के लिए. नेक्स्ट वन इज नॉमिनल ऑर्डिनल. देखिए यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे स्केल, ऑर्डिनल एंड नॉमिनल, बेसिकली दो तरह के डेटा सेट हमारे होते हैं, एक होता है क्वालिटेटिव डेटा, दूसरा होता है क्वांटिटेटिव डेटा. सो क्वांटिटेटिव डेटा बेसिकली डील्स विद स्केल, स्केल होते हैं रेशियो इंटरवल स्केल, तो जनरली हम यहाँ पर SPSS में स्केल से कंसीडर करते हैं. अगर हमारे पास क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव डेटा है तो क्वालिटेटिव क्वालिटी को मेंशन करता है, दैट इज वी यूज नॉमिनल और ऑर्डिनल. नॉमिनल मींस नॉमिनल डेटा इज वन इन विच ऑर्डर इज नॉट यूजफुल, यानी ऑर्डर नहीं है, अगर उसमें ऑर्डरिंग नहीं है, जनरली नेम लेबलिंग हो रही है तो हम उसको नॉमिनल कहेंगे. ऑर्डिनल, ऑर्डिनल में ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, यानी आप अगर सोशल साइट्स पे आप रेटिंग भी देते होंगे तो कहते हैं कि या लाइकर्ट स्केल पे आप अपनी ओपिनियन देते हैं तो 1, 2, 3, 4, 1 इज स्ट्रांगली डिसएग्री, देन एग्री, 5, 4 एग्री, द थर्ड वन इज कांट से, 4th वन इज एग्री, और लास्ट वन इज स्ट्रांगली एग्री. तो ये इस तरह से अगर आप व्यूज देते हैं, यानी ऑर्डरिंग इंपॉर्टेंट है, तो ऑर्डिनल डेटा हम कंटेन करते हैं. यहाँ पर एज हमारा स्केल है तो हम यहाँ पर स्केलिंग में शो कर देंगे. सपोज आपने जेंडर शो किया, यू आर इंटरेस्टेड इन जेंडर, तो जेंडर आपके डेटा सेट में, तो आपने जेंडर यहाँ लिखा, जेंडर में मेल फीमेल है, हमने उसको क्या किया, अब इसको हमने न्यूमरिक कर दिया, मेल फीमेल नहीं किया. अगर हम मेल फीमेल करेंगे तो स्ट्रिंग करना पड़ेगा हमें, बट हम क्या करेंगे, जेंडर मेल को 1 कर देंगे, फीमेल को 2 कर देंगे. सो हियर वी कंसीडर न्यूमरिक, क्योंकि जेंडर हमारा 1-2 उसी हिसाब से होगा. अब देखिए एज ऑफ द पर्सन में, अब हमने यहाँ पर लेबलिंग में हम एक्सप्लेन्ड वे में यहाँ पर करेंगे जेंडर को, जेंडर ऑफ द पर्सन, जेंडर ऑफ द पर्सन हम इस तरह मेंशन करेंगे. मिसिंग वैल्यूज, अगर ये वैल्यूज हैं आपके पास, अब हमने क्या किया, जेंडर 1 वैल्यू 1 देंगे फॉर मेल, आप कुछ भी दे सकते हैं, 0 रख सकते हैं, 2 रख सकते हैं, यानी जो भी आप कोडेड कोड करें वो आपके ऊपर है. 1 एज ए मेल, 2 एज ए फीमेल, आपने ऐड कर दिया, ओके कर दिया. मिसिंग, अगर आपकी वैल्यूज मिसिंग है यहां से पता चल जाएगा, और ये 1-2 स्केल डेटा नहीं है, ये जनरली नॉमिनल डेटा, तो आपने यहां पे कोडिंग की तो आप यहां पे नॉमिनल शो कर देंगे. ये तो इस तरह से
हाउ मैनी वेरिएबल्स यू हैव, यू हैव टू पुट इट इन वेरिएबल व्यू, यानी जितने भी वेरिएबल्स हैं आपके, आप अपने वेरिएबल्स, आप अपने रिसर्च स्टडी के अकॉर्डिंग जो भी आपका डेटा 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 सेट है उसके अकॉर्डिंग आप यू हैव टू पुट इट वेरिएबल्स हेयर एज पर योर वैल्यूज। तो आप यहाँ पर वेरिएबल व्यू में आप वो सारा अपना डेटा सेट के वो सारे वेरिएबल्स यहाँ पुट करेंगे, कोडिंग है तो कोडिंग पुट कर देंगे। और डेटा व्यू में क्या है, डेटा व्यू में वो वेरिएबल्स आपको मिलेंगे, जैसे ये देखिए ये गलती से ये तीन वेरिएबल हो गए हैं, इसको मैं क्लियर कर देता हूं। अभी हमने जो फीड किया आपको शो करने के लिए एज एंड जेंडर हमने शो किया, तो यहां पर हमें देखिए क्या मिल रहा है, एज और जेंडर, यानी जो भी वैल्यूज एज एंड जेंडर हमने यहाँ पे पुट किए, अब हमें यहाँ पर डेटा व्यू में अब वो वैल्यूज मिल गई। एज को हम अब यहाँ पर जितनी भी वैल्यूज हैं हम उनको पुट कर देंगे, सपोज 22 के एज थी फर्स्ट रिस्पोंडेंट की, सेकंड की एज थी 23, 24, इस तरह से हम सारे अपनी वैल्यूज को पुट कर देंगे। अब जेंडर फर्स्ट अगर मेल था 1 कर दिया, 2 कर दिया, 1 कर दिया। अब 1.00 क्यों कंसीडर कर रहा है, 1.00 इसलिए कंसीडर कर रहा है क्योंकि आपने बाय डिफॉल्ट उसको जीरो, क्योंकि मेल और फीमेल डेसिमल में नहीं होगा क्योंकि ये वैल्यूज वन और टू में है, सो यू हैव टू क्लिक ऑन जीरो। अब क्लिक करेंगे अब देखिए वन और टू आएगा, वन फॉर मेल टू फॉर फीमेल। इन केस अगर आप भूल जाते हैं, इन केस यू मिस व्हाट यू आर कोडेड कोडेड देयर, सो जस्ट क्लिक ऑन इट एंड क्लिक ऑन लेबलिंग। अब देखिए आपने आप यहाँ पे भूल गए वन मेल था या फीमेल था, तो आपको पता करना है मेल क्या है, जस्ट क्लिक ऑन दिस लेबल रेड क्लिक, सो वन इज मेल टू इज फीमेल। तो आप यहां से पता कर सकते हैं अपने डेटा सेट, आप इजली इसके थ्रू आप फिल कर सकते हैं। तो ये एक फर्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट थिंग है कि किस तरह से छोटे डेटा सेट को आप डील कर सकते हैं। फिर आप इसमें SPSS में कॉल भी कर सकते हैं, यू कैन कॉल डेटा इन एक्सेल थ्रू एक्सेल फाइल इन SPSS। तो वन बाई वन मैं सारी चीजें बताता चलूंगा आपको। तो ये आपके पास डेटा व्यू विंडो और वेरिएबल व्यू विंडो को किस तरह डील करना है मैंने आपसे डिस्कस किया। नेक्स्ट वन इज विच इज ऑल्सो ऑलरेडी डिस्कस, सपोज दिस इज एग्जाम्पल, हमने एक एग्जाम्पल कंसिडर किया, टू डेवलप अ प्रोफाइल ऑफ पीपल हु यूज अ सूप किचन इन अ सिटी रैंडमली कलेक्टेड ऑफ 50 यूजर्स आर टेकन एंड फॉलोइंग इंफॉर्मेशन आर कलेक्टेड, पर्सन है, जेंडर है, 1, 2, 3, 4 50% हैं, उनके जेंडर हमने नोट डाउन कर लिए, मेल फीमेल रिस्पॉन्स ले लिया, लोकेलिटी ले ली, एज ले लिया, मंथली इनकम उनकी कंसिडर कर ली, हेल्थ स्कोर, पर्सनैलिटी स्कोर और एक्टिविटी स्कोर। अब इसको हमने फीड भी कर लिया एक्सेल में टू डायरेक्टली कॉल फ्रॉम SPSS। तो SPSS से कॉल करने के लिए हमने एक्सेल में भी इसको क्रिएट कर लिया, जेंडर को हमने कोड कर दिया 1 फॉर मेल 2 फॉर फीमेल, लोकेलिटी को हमने ABCD में कॉल कर लिया, और या हम मंथली इनकम को हमने कोट कर लिया, यानी मंथली इनकम बेलो रुपीज 1000 जीरो कर दिया, 1 कर दिया, 2000 से 5000 जिनकी मंथली इनकम उनको 1 से कोट कर दिया, 2000 से 3000 5000 टू 8000 जिसकी है उसको 2 से कोट कर दिया, 3 बिटवीन 8000 टू 1000। अब अगर हम डेटा सेट लें, ये देखिए एक डेटा सेट, इसी एग्जांपल पे हमने एक डेटा सेट कंसीडर किया है, देखिए वेरिएबल व्यू पर्सन न्यूमरिक है, पर्सन न्यूमरिक, पर्सन नंबर 1, 2, 3, 4 न्यूमरिक क्यों होगा, नाम नहीं रखा है, सो दैट्स व्हाई वी कंसीडर न्यूमरिक हियर, हमने यहाँ न्यूमरिक कंसीडर कर लिया, डेसिमल नहीं होगा, पर्सन नंबर एक्सप्लेन्ड वे में, लेबलिंग इज द एक्सप्लेन्ड फॉर्म ऑफ योर क्वेश्चन, एक्सप्लेन्ड फॉर्म आप अपने क्वेश्चन यहाँ मेंशन कर सकते हैं, वैल्यूज मिसिंग नहीं है कोई, सॉरी वैल्यूज यहाँ पे कोडेड नहीं है तो हमने नन कर दिया, मिसिंग नहीं है, स्केल है 1, 2, 3, 4 है, सो वी कंसीडर स्केल, जेंडर आपका मेल फीमेल में है, जेंडर ऑफ अ पर्सन यहाँ देखिए हमने क्लिक किया 1 फॉर मेल 2 फॉर फीमेल, ओके कर दिया, नॉमिनल में है सो वी कंसीडर मेजर एज ए नॉमिनल, रिलीजन हमने यहाँ एक चीज और ऐड की, रिलीजन ऑफ अ पर्सन 1 इज हिंदू 2 फॉर मुस्लिम 3 फॉर सिख 4 फॉर क्रिश्चियन, तो रिलीजन वाइज डेटा भी हमने कलेक्ट किया उसको कोट कर दिया, और 1, 2, 3, 4 नॉमिनल में इसको हमने कंसीडर किया क्योंकि लेबलिंग करी है, एज एज में एज ऑफ अ पर्सन, एज ऑफ अ पर्सन में हमने कोई कोडिंग नहीं की है सो हियर वी कंसीडर नन, और ये स्केल में रहेगा, मंथली इनकम इज ऑल्सो कोडेड हेयर, कोडिंग है यहाँ पे
देखिए, 0 फॉर बेलो 2000, 1 फॉर 2000 टू 4000, यहाँ पे हमने कोडिंग कर रखी है। यहाँ पे 9 वैल्यूज मिसिंग दिखा रहा है, तो 9 वैल्यूज मिसिंग है, तो आप यहाँ पे 9 अगर आपको शो हो चुका है तो यू कैन पुट इट हियर, अदरवाइज नो नीड टू पुट मिसिंग वैल्यूज। ओके, अब मंथली इनकम ये ऑर्डिनल में क्यों है? बिकॉज ऑर्डिनल यहाँ पे क्यों कंसिडर किया गया, वाई वी कंसिडर ऑर्डिनल हेयर, बिकॉज हेयर आवर मंथली इनकम इज इन ऑर्डर, ऑर्डर में है। ये देखिए, 0 बिलो 2000, 2000 टू 4000, 4000 टू 8000, 8000 टू 1000, दैट इज इन इंक्रीजिंग वे, सो यू हैव वी हैव कंसिडर एज ए ऑर्डिनल डेटा सेट। सिमिलरली उनका हेल्थ स्कोर, पर्सनैलिटी स्कोर, एक्टिविटी स्कोर, एवरेज स्कोर और न्यू हेल्थ स्कोर, ये सारी वैल्यूज हमने कंसिडर की हैं फॉर फर्दर स्टडी ऑफ आवर डेटा सेट। और फिर हमने क्या किया, ये सारे वेरिएबल्स हमारे, देखिए फ्रंट में ये सारे वेरिएबल्स, हेडर में ये सारे वेरिएबल्स शो हो रहे हैं, पर्सन, जेंडर, रिलीजन, जो भी हमने नेम में शो किए हैं, ये सारी वैल्यूज हमने पुट करी हैं अब वन बाई वन, और ये सारी वैल्यूज हमें मिल गई। नेक्स्ट आप किस तरह डील करेंगे फर्दर, देखिए ये सारी वैल्यूज, ये सारी चीजें मैं डिस्कस कर चुका, टाइप, वेथ, डेसिमल, लेबल्स, वैल्यूज, मिसिंग कॉलम्स, वन बाय वन मैंने ये सारी चीजें डिस्कस की अभी आप लोगों के साथ। ये सारी चीजें नॉमिनल ऑर्डिनल हो गई, स्केलिंग भी मैंने बताया अभी आपको। एंड द इंपॉर्टेंट थिंग, अब एक इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि आप कॉल कैसे करेंगे एसपीएसएस से, डेटा सेट को कैसे कॉल करेंगे। देखिए, फर्स्ट यू हैव टू मेक योर डेटा सेट इन एक्सेल फाइल। एक्सेल फाइल में आप अपने डेटा सेट को सबसे पहले, क्योंकि अगर आपके पास स्मॉल डेटा सेट है सो यू कैन पुट इट डायरेक्टली इन दी एसपीएसएस, इनपुट कर सकते हैं, बट अगर आपके पास डेटा सेट लार्ज है, आप गूगल फॉर्मेट पे चीजों को कंसिडर कर रहे हैं, गूगल फॉर्म पे, तो आपके पास लार्ज डेटा सेट है, तो आपको मैनेज करना है, एक्सेल में ही आप चीजों को मैनेज कर पाएंगे, तो एक्सेल से डेटा सेट को कॉल करना आसान है। एक्सेल में कॉल करने के लिए एक चीज जरूर याद रखिएगा, यू शुड रिमेम्बर दैट कि जो आपके जो नेमिंग है, कॉलिंग में ये प्रॉब्लम आएगी, यहाँ पर स्पेसिंग ना हो तो ज्यादा बेटर है। आप अपने चीजों को जैसे पर्सन, जेंडर, रिलीजन, ये सारी चीजें आप लिख सकते हैं, मंथली इनकम स्पेसिंग देने की जरूरत नहीं है, हेल्थ स्कोर, तो उसे कॉल करने में आसानी होगी। और नेक्स्ट चीज, अगर आपके पास ज्यादा क्वेश्चंस हैं तो Q1, Q2, Q3 इस तरह से आप मेंशन कर दीजिए और हेडिंग उनको नेमिंग इस तरह से दे सकते हैं। एक चीज और इम्पोर्टेंट है कि यू शुड कोडिंग हेयर इन एक्सेल फाइल, आप चीजों को कोड कर दीजिए एक्सेल फाइल में, जैसे रिलीजन 1, 2, 3, 4, जैसे जैसे रिस्पॉन्स के जो डेटा है उसको आप फिल करिए और कोड करते चलिए, क्योंकि एक्सेल फाइल में आप जब कोड करेंगे, और आप अपने नोट डाउन कर लीजिए फॉर योर इंटरेस्ट, आप उसको नोट डाउन कर लीजिए और देन यू हैव टू पुट इट इन एक्सेल फाइल। अदरवाइज प्रॉब्लम क्या आएगी, प्रॉब्लम इस तरह से आ जाती है कि जब आप कॉल करते हैं तो वहां अगर आपने लिख दिया हिंदू, मुस्लिम और मेल और फीमेल, तो अगर आप कोड नहीं करेंगे एक्सेल फाइल में तो आपके साथ इशू ये होगा कि वहां पर स्ट्रिंग शो होगा, और स्ट्रिंग से जैसे ही आप न्यूमरिक में उसे कनेक्ट करेंगे टू चेंज आफ्टर कोडिंग, वो डेटा आपके पास वो वैनिश हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा, तो प्रॉब्लम आएगी आपको, आपके साथ। सो यू शुड बी केयरफुल व्हाइल यू मेक योर डेटा सेट इन एक्सेल। तो फर्स्ट यू हैव टू कोडेड इन एक्सेल फाइल, आफ्टर दैट यू हैव टू कॉल इन एसपीएसएस। अब ये हमने पहले से ही कोडिंग कर रखी है रिलीजन जेंडर की, और मैंने नोट डाउन कर लिया है कि 1 क्या है, 2 क्या है, या 1, 2, 3 रिलीजन में क्या है, तो उसी के बेसिस पे ये हमारे पास सपोज एक डेटा शीट है। अब डेटा शीट को कॉल करने के लिए किस तरह हम कॉल करेंगे एसपीएसएस फाइल को, सपोज जस्ट गो टू फाइल, आपके पास इस तरह से एसपीएसएस है, एसपीएसएस पे गए, जस्ट क्लिक ऑन फाइल, नाउ आफ्टर दैट यू गेट न्यू एंड ओपन, जस्ट क्लिक ऑन ओपन एंड ओपन, यू गेट 4 ऑप्शन, डेटा, सिंटैक्स, आउटपुट एंड स्क्रिप्ट, जस्ट क्लिक ऑन डेटा, डेटा पे हमने क्लिक कर दिया। आफ्टर दैट जस्ट क्लिक ऑन द प्लेस वेयर यू गेट, जस्ट क्लिक ऑन द पाथ वेयर यू हैव सेव योर डेटा सेट। तो मैंने कहां सेव किया, डेस्कटॉप पे, डेस्कटॉप पे सेव कर रखा है, बट द फाइल इज इन एक्सेल फाइल, तो फाइल नेम एंड फाइल टाइप यहां पर आप क्लिक करेंगे, जस्ट क्लिक ऑन एक्सेल। अब एक्सेल में जो हमारे पास डेटाबेस है, एक्सेल में हमारे पास फाइल है,
तो हमने यहां पर एक्सेल टाइप ऑफ फाइल में एक्सेल को क्लिक किया. नाउ वी गेट वेयर वी हैव सेव आवर डेटा फाइल, क्लिक ऑन दिस एंड वी गेट वर्कशॉप डेटा इन एक्सेल. ओपन कर देंगे, यानी जो भी डेटा जहां पर आपने सेव कर रखा है उसको आप क्लिक करेंगे. देन आफ्टर दैट सर यू आर नॉट ऑडिबल. सर यू आर नॉट ऑडिबल. सर यू आर नॉट ऑडिबल. Atul sir, sir you are not audible sir. Atul sir, you are not audible. आप डिस्कनेक्ट हो गए ना. जस्ट ए मिनट सर, आ रहे हैं अभी. थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गया हूँ क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से. ही इज कमिंग जस्ट फ्यू मिनट फ्यू सेकेंड.
इज देयर कोई प्रॉब्लम हो सर? अच्छा ठीक है, ओके। जीएस पार्सिबल वो आ गए सर, आ गए सर, आ गए। ठीक है सर, आ गए। यस सर, यस सर, सर यू आर नॉट ऑडिबल सर। एम आई ऑडिबल? यस सर, यस सर, यस। आप बता सकते हैं कहाँ पे नेटवर्क इशू हुआ था, कहाँ से? डेटा एंट्री में किस जगह पे थे हम लोग, कौन सा डिस्कस हो रहा था, किस चीज? यस एनीवन? यही सर, यही यही से। चलिए ठीक है, फिर से मैं बता देता हूँ कि हाउ टू कॉल योर डेटा सेट। आप डेटा सेट को कैसे कॉल करेंगे? तो डेटा सेट कॉल करने के लिए फर्स्ट थिंग इम्पॉर्टेंट, जब आप एक्सेल शीट में अपने डेटा सेट को, आप रिस्पांस को कलेक्ट करते हैं, तो एक्सेल शीट में आप इस चीज का ध्यान रखेंगे कि अगर आप यू आर इंटरेस्टेड टू डू एनालिसिस इन SPSS, तो फर्स्ट थिंग यू शुड रिमेम्बर दैट यू शुड नो द रूल्स ऑफ SPSS। तो आपका ये पर्सन, जेंडर, ये सारी चीजें जो भी हैं विदाउट स्पेसिंग होंगी, क्योंकि आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि ये सारी चीज स्पेसिंग आपके डेटा व्यू में या वेरिएबल व्यू में नेम के कॉलम्स में स्पेसिंग को कंसिडर नहीं करता है। तो आप बेटर होगा कि अब अगर आपके पास क्वेश्चन हैं तो Q1, Q2, Q3, Q4 अपने अकॉर्डिंग आप उसको सेव कर लीजिए, और जेंडर के अकॉर्डिंग अगर आपकी स्टडी है, जेंडर, रिलीजन या ग्रुपिंग्स हैं, तो उस ग्रुपिंग्स को या जेंडर को आप कोट कर दीजिए पहले एक्सेल फाइल में, ऑलरेडी आप सेव कर लीजिए। जैसे जेंडर 1 फॉर मेल, 2 फॉर फीमेल, तो इस तरह से रिलीजन 1 फॉर हिंदू, 2 फॉर मुस्लिम, 3 फॉर सिख, 4 फॉर क्रिश्चियन, तो इस तरह से डेटा सेट में हमने पहले ही अपने एक्सेल फाइल में कोडिंग कर रखी ऑलरेडी। क्योंकि जब आप कॉल करेंगे SPSS में, तो अगर आपके पास अगर ये कोडेड नहीं होगा, तो जब आप कॉल करेंगे तो वो स्ट्रिंग में होगा, और स्ट्रिंग से जब आप उसे न्यूमरिक में कन्वर्ट करेंगे तो वो कोडिंग वर्क नहीं करेगी और पूरी चीजें, पूरी फाइल वैनिश हो जाएगी और खत्म हो जाएगी, तो इसमें प्रॉब्लम आपके साथ क्रिएट हो सकती है। तो किस तरह हम कॉल करेंगे डेटा सेट में, देखिए। देखिए, सपोज यू आर इंटरेस्टेड टू कॉल योर डेटा सेट, तो सबसे पहले फर्स्ट यू हैव टू क्लिक ऑन फाइल। किस तरह हम कॉल करेंगे एक्सेल फाइल को अपने SPSS के लिए, जस्ट क्लिक ऑन फाइल, गो टू ओपन, क्लिक ऑन डेटा एंड गो टू द पाथ वेयर यू हैव सेव योर एक्सेल फाइल। मैंने डेस्कटॉप पे सेव की है, तो जस्ट क्लिक ऑन फाइल टाइप, एक्सेल फाइल में है, सो यू क्लिक ऑन एक्सेल। एक्सेल के बाद मैंने इस फोल्डर में सेव कर रखी है वर्कशॉप डेटा इन एक्सेल, ओपन, और देन उसके बाद आपको इस तरह से डेटा सेट मिलेगा, जस्ट क्लिक ऑन कंटिन्यू, क्योंकि ये सारी रेंज को कंसीडर करके आपके पास, और ये जस्ट क्लिक ऑन कंटिन्यू, तो आपके पास कुछ इस तरह से डेटा सेट मिल जाएगा। अब ये डेटा सेट देखिए, एक्सेल में तो इस तरह से था 1, 2, 3, 4, लेकिन जब आपने कॉल किया डेटा सेट को, तो आपके पास कॉल हो गया और डेटा ये सारा कंसिडर हो गया, आपके एक्सेल शीट का डेटा यहाँ पर कॉल हो गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर लेबलिंग नहीं होगी। लेबलिंग मींस एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ योर क्वेश्चन, एक्सटेंडेड फॉर्म ऑफ योर क्वेश्चन। तो आप क्वेश्चन 1 अगर है एज ऑफ अ पर्सन, तो आप यहाँ लिख सकते हैं, यहाँ पर आप कंसीडर कर सकते हैं, जस्ट क्लिक ऑन इट, सॉरी मे बी नॉट वर्किंग,
सो पर्सन नंबर आप यहाँ एक्सटेंडेड लेबलिंग कर सकते हैं, पर्सन नंबर, जेंडर ऑफ अ पर्सन, तो आप यहाँ पर कंप्लीट फॉर्म मेंशन कर सकते हैं, जेंडर ऑफ अ पर्सन, रिलीजन ऑफ अ पर्सन, तो यहाँ एक्सप्लेन्ड यानी जो भी क्वेश्चंस हैं यानी एक्सप्लेन्ड वे में आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो ये जब यहाँ पर हम मेंशन करेंगे और कॉल करने के बाद एक और चीज से हम इशू फेस करेंगे कि जेंडर में देखिए अभी आपके पास वैल्यूज में कोई कोडिंग आपने नहीं की है, बट लेकिन जब हम डेटा में देख रहे हैं जेंडर में तो देखिए 1, 2, 3, 4 अभी मैं क्लिक करूं जेंडर पे तो कोई लेबलिंग पर कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है यानी कन्वर्ट नहीं हो रहा है। सो यू हैव टू मेंशन इट हेयर। वन क्या करना है, अब हमने क्या किया, वन फॉर मेल, वन ने कोड किया था मेल से, क्लिक ऑन MALE मेल एड कर दिया, देन टू फॉर फीमेल, टू फॉर फीमेल, इस तरह से हमने एड कर दिया टू फॉर फीमेल, देन क्लिक ऑन ओके। अब देखिए मेल फीमेल, मेल फीमेल, अब अगर हम लेबलिंग करें देखिए 1, 2 आ गया, 1 for male 2 for female, यानी कोडिंग अगर जो आपने कर रखी है उसको पहले ही आप एक्सेल में कोडिंग कर लीजिए, देन आफ्टर दैट सेव इट इन एक्सेल फाइल आफ्टर कॉलिंग, यानी कॉल करने के बाद आप उसको वैल्यूज में जा करके जो भी आपने कोड किया है उसको मेंशन कर दीजिए। तो ये डेटा सेट से इस तरह से हम डील कर सकते हैं। देखिए ये इस तरह से हमारे पास डेटा सेट था, फिर हमने उसको सेव किया हिंदू मुस्लिम सिख क्रिश्चियन अकॉर्डिंग टू आर डेटा सेट। फर्दर अब हम क्या करेंगे, जब हम डेटा को कॉल करेंगे, डेटा कॉल करने के बाद फिर उसको किस तरह से डील करेंगे, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करेंगे। देखिए ये डिस्कस हो चुका है ये सारी चीजें, ये डेटा फाइल, हाउ टू इंपोर्ट अ डेटा फाइल मींस हाउ टू कॉल योर एक्सेल फाइल इन SPSS, तो वो भी मैंने बताया कि जस्ट क्लिक ऑन फाइल, क्लिक ऑन ओपन, देन क्लिक ऑन डेटा, तो इस तरह से हमें एक्सेल फाइल मिल जाएगी। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, डेटा स्क्रीनिंग। डेटा स्क्रीनिंग क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डेटा स्क्रीनिंग में आपको ब्रीफ आइडिया, आपके डेटा सेट का ब्रीफ आइडिया पता चलेगा। ये तो स्मॉल डेटा सेट है, इसमें आप इजिली देख सकते हैं, बट अगर आपके पास डेटा सेट बड़ा है अगर आपके पास, तो किस तरह डील करेंगे, आपको पता नहीं चल रहा है कि मिसिंग वैल्यूज कितनी है या आउटलायर्स कितने हैं डेटा सेट में, या डेटा सेट की नॉर्मेलिटी, डेटा नॉर्मल फॉलो कर रहा है या नॉन नॉर्मल फॉलो कर रहा है, नॉर्मेलिटी शो कर रहा है, तो इस चीजों को पता करने के लिए हम डेटा स्क्रीनिंग का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। डेटा स्क्रीनिंग के लिए, यानी डेटा स्क्रीनिंग को किस तरह हम डील करेंगे, कि डेटा स्क्रीनिंग अगर हमें पता करनी है कि डेटा हमारे पास मिसिंग वैल्यूज कितनी है, हमारे पास हर एक वैल्यू की फ्रीक्वेंसी कितनी है, इस चीज को अगर हमें पता करना है तो हम किस तरह से डील करेंगे। देखिए सपोज यू हैव अ डेटा सेट लाइक दिस, क्लिक ऑन एनालाइज, ये आपके पास डेटा सेट है, एनालाइज पे गए, जस्ट क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव, गो टू एनालाइज, क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव एंड क्लिक ऑन फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी पर गए, अब आप यू आर इंटरेस्टेड इन टू नो द जेंडर ऑफ अ पर्सन, यानी जेंडर कितने हैं उसको हमने क्या किया, यू आर इंटरेस्टेड टू नो द फ्रीक्वेंसी ऑफ योर जेंडर, जेंडर हाउ मेनी रिस्पॉन्डेंट्स आर मेल और फीमेल, जस्ट क्लिक ऑन दिस, जस्ट क्लिक ऑन जेंडर ऑफ अ पर्सन एंड पुट क्लिक ऑन दिस बटन एंड वी गेट दिस इन वेरिएबल विंडो। यू आर इंटरेस्टेड इन एज ऑफ अ पर्सन, क्लिक ऑन दिस, यू आर इंटरेस्टेड इन मंथली इनकम, क्लिक ऑन दिस, यू आर इंटरेस्टेड इन रिलीजियस ऑफ अ पर्सन, क्लिक ऑन दिस, नाउ गो टू क्लिक ऑन स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक्स में अब आप इंटरेस्टेड हैं मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू, स्क्यूनेस, कर्टोसिस या सम या मोड, यू आर इंटरेस्टेड इन मीडियन मोड, सो जस्ट क्लिक ऑन इट एज पर योर नीड, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन डिस्पर्जन, यू आर इंटरेस्टेड इन मिनिमम, सो एज पर योर नीड यू जस्ट क्लिक ऑन इट, गो टू कॉन्टिन्यू, नाउ आफ्टर दैट चार्ट, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन एनी चार्ट जस्ट क्लिक ऑन इट, अदरवाइज लीव इट, गो टू ओके। अब ये देखिए डेटा सेट का जो ब्रीफ आइडिया है हमें कि वैल्यूज मिसिंग है या नहीं, तो जेंडर ऑफ अ पर्सन में देखिए, जेंडर ऑफ अ पर्सन टोटल 25 जेंडर ऑफ अ पर्सन है, 25 है हमारे पास, 25 रिस्पोंडेंट्स हैं, एज 25 डेटा है, कोई वैल्यूज मिसिंग है नहीं, 0, 0, 0 यानी कोई भी डेटा वैल्यूज हमारे पास मिसिंग नहीं है। मोड क्या है, जेंडर ऑफ अ पर्सन का मोड 1 है, एज ऑफ अ पर्सन 34 है,
और मंथली इनकम 2 है और रिलीजन ऑफ अ पर्सन 2 है, यानी एज पर आवर डेटा सेट डिफरेंट मोड्स आर देयर ऑफ डिफरेंट वेरिएबल्स। फ्रीक्वेंसी देखिए मेल कितने, अगर हम इंटरेस्टेड हैं कि पता करने के लिए कि मेल कितने हैं, तो 14 रिस्पोंडेंट्स बिलोंग टू मेल कैटेगरी, फीमेल 11 रिस्पोंडेंट बिलोंग टू फीमेल कैटेगरी, तो यहाँ बाइफर्केशन है। 22 एज के लोग 1 है, 23 के 1 है, 32 के 3 लोग हैं, 34 एज के 4 लोग हैं, तो इस तरह से हमें हर एक का एक ब्रीफ आइडिया फाइंड आउट हो गया, यानी हम यहाँ से अपनी वैल्यूज का एक ब्रीफ स्ट्रक्चर यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी किसकी कितनी फ्रीक्वेंसी है किस वेरिएबल की, हम यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। किस तरह होगी, जस्ट क्लिक ऑन एनालाइज, एनालाइज में जस्ट गो टू डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, देन आफ्टर दैट क्लिक ऑन फ्रीक्वेंसी, देन आफ्टर दैट देयर आर वेरिएबल्स आर हेयर, सो मेनी वेरिएबल्स आर हेयर, बट यू आर इंटरेस्टेड इन जेंडर क्लिक ऑन इट, रिलीजन क्लिक ऑन इट, मंथली इनकम क्लिक ऑन इट, एंड दीज वेरिएबल्स कम्स इन द वेरिएबल विंडो, जस्ट क्लिक ऑन स्टैटिस्टिक्स, सो यू आर इंटरेस्टेड इन मोड मीडियन वट एवर बी योर इंटरेस्ट, जस्ट क्लिक ऑन इट देन कॉन्टिन्यू, देन आफ्टर दैट इफ यू आर इंटरेस्टेड इन एनी चार्ट जस्ट क्लिक ऑन इट देन कॉन्टिन्यू देन ओके। तो फ्रीक्वेंसी इस तरह से आपको ये डेटा सेट फाइंड आउट हो जाएगा। देन आफ्टर दैट हम देखते हैं इसमें जब हम स्क्रीनिंग करने के बाद आउटलायर, आउटलायर को कैसे डील करेंगे। आउटलायर क्या होता है, आउटलायर इज वन विच इज बल्क अवे फ्रॉम योर डेटा सेट, द पॉइंट विच इज अवे फ्रॉम योर बल्क ऑफ द डेटा सेट, यानी जो भी डेटा सेट है वो आपका जो भी पॉइंट है आउटलायर वो जनरली आपके डेटा सेट से दूर होगा, यानी बहुत ज्यादा वेरिएशन होगा उस पॉइंट में, तो आउटलायर जनरली प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है आपके रिजल्ट्स में। तो आउटलायर्स आर एक्सट्रीम वैल्यूज एज कंपेयर टू द रेस्ट ऑफ द डेटा, व्हाई शुड बी चेक फॉर आउटलायर्स, बिकॉज आउटलायर्स कैन रेंडर आवर डेटा नॉन नॉर्मल, नॉर्मेलिटी के केस में, क्योंकि आपकी मोस्ट ऑफ द टेस्ट बिलोंग टू नॉर्मेलिटी, टी टेस्ट है, काई है, सॉरी टी टेस्ट है आपका, एनोवा है, ये सारे परफॉर्म करने के लिए योर डेटा मस्ट बी नॉर्मल, नॉर्मेलिटी होनी चाहिए, तो नॉर्मेलिटी अजम्पशंस को फुलफिल करने के लिए आउटलायर जरूर चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि इसी की वजह से हमें जनरली प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, डेटा में नॉन नॉर्मेलिटी शो होती है। डेटा की नॉर्मल आपकी आउटलायर चेक करने के लिए फर्स्ट क्लिक ऑन एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव एंड देन एक्सप्लोर। अगर हमें चेक करना है आउटलायर्स को SPSS में, तो हम किस तरह चेक करेंगे, क्लिक ऑन एनालाइज, क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, आफ्टर दैट क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, यू आर सॉरी एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव देन एक्सप्लोर, एक्सप्लोर पे जाएंगे, यू आर इंटरेस्टेड टू नो द आउटलायर इन द हेल्थ स्कोर, आप हेल्थ स्कोर में इंटरेस्टेड हैं कि हमें पता करना है कि हेल्थ स्कोर में आउटलायर क्या है या पर्सनालिटी स्कोर में आउटलायर क्या है, इनका हमें आउटलायर पता करना है, तो आउटलायर पता करने के लिए बॉक्स प्लॉट हमारे पास अवेलेबल है, सो जस्ट क्लिक ऑन स्टैटिस्टिक्स, स्टैटिस्टिक्स पे क्लिक करेंगे, डिस्क्रिप्टिव है देन फाइन, गो टू प्लॉट, प्लॉट में जस्ट अनक्लिक द स्टेम लीफ, स्टेम लीफ एक डायग्राम होता है, स्टेम एंड लीफ, सो अवॉइड इट, देन क्लिक कॉन्टिन्यू, देन आफ्टर दैट यू हैव टू क्लिक ऑन ओके। अब देखिए दिस वन इज बॉक्स प्लॉट फॉर योर हेल्थ स्कोर, बॉक्स प्लॉट है आपका, बॉक्स प्लॉट पहली 5 पॉइंट समरी कहलाता है, 5 पॉइंट समरी क्यों कहते हैं इसे, बिकॉज मिनिमम ऑब्जर्वेशन और मैक्सिमम ऑब्जर्वेशन देता है, यानी टॉक्स अबाउट द मिनिमम ऑब्जर्वेशन, मैक्सिमम ऑब्जर्वेशन, फर्स्ट क्वार्टाइल एंड द मीडियन विच इज ऑल्सो नोन एज सेकेंड क्वार्टाइल एंड द थर्ड क्वार्टाइल, थर्ड क्वार्टाइल, इसलिए ये 5 पॉइंट समरी इसे हम जनरली कहते हैं, तो बॉक्स प्लॉट आपका आउटलायर के लिए शो होता है। ये देखिए पर्सनालिटी स्कोर, क्योंकि हमने दो वेरिएबल्स को सिलेक्ट किया था, हेल्थ का, हेल्थ स्कोर का और पर्सनालिटी स्कोर का, तो हम इस तरह से आउटलायर चेक कर सकते हैं। ये चीजें शो हो रही हैं अभी आप लोगों को, यस बॉक्स प्लॉट इज विजिबल, यस सर, ओके ओके थैंक यू। नाउ कम टू द फर्दर एनालिसिस, मोस्ट एंड इम्पॉर्टेंट थिंग इज चेक योर डेटा इज नॉर्मल और नॉट, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टेस्ट
it is depends on your testing that if it be if it belongs to normal data, yani agar normal hai, if it is normal, then we use parametric test. Agar normal nahi hai, tab hum use karenge non-parametric test. So bahut important hai ki what is normality? A normal distribution is a symmetric bell-shaped curve defined by two things, mean and variance. So why is normality is important? Because assumptions, most of the statistical tests have the assumption that your data must be normal. So agar normal hai, to hum parametric test use karenge, T, ANOVA, or otherwise, agar non-normal hai, to hum use karenge non-parametric test like Mann-Whitney U-test, Kusker-Wallis test, H-test, Friedman test. So is tarah se test hum as per our data set, as per our condition, hum different test ko use kar sakte hain. इसे यूज करने के लिए डेटा हमें अगर पता करना है कि इज आर डेटा सेट फॉलोज नॉर्मल और नॉट, तो दो डिफरेंट मेथड्स हैं. फर्स्ट यू हैव टू चेक थ्रू स्क्यूनेस और कर्टोसिस, वेयर थंब रूल इज इफ स्क्यूनेस और कर्टोसिस लाई बिटवीन -3 to +3, देन योर डेटा इज नॉर्मल. अदरवाइज यू कैन चेक थ्रू हिस्टोग्राम एंड मेक प्लॉट इन इट, और हिस्टोग्राम के ऊपर कर्व बना के नॉर्मल कर्व के थ्रू आप चेक कर सकते हैं. और थर्ड है आपका प्लॉट्स के थ्रू, यानी नॉर्मेलिटी प्लॉट्स के थ्रू आप चेक कर सकते हैं कि योर डेटा फॉलोज नॉर्मल नॉर्मेलिटी और नॉट. तो वन बाय वन अगर हम डिस्कस करें, सपोज योर डेटा सेट इज हियर, सॉरी वी हैव टू रिमूव, जस्ट क्लिक ऑन इट, ओके, नाउ गो टू एनालाइज टू चेक योर नॉर्मेलिटी, क्लिक ऑन एनालाइज, go to descriptive, then frequency. So you are interested to know the normality of your data set, just reset here. So you are interested in which variable to know the normality? You are interested in health score, click on it. You are interested in personality score, click on it. Activity score, click on it. Average score, click on it. New health score, click on it. Means whatever be your variable, you are interested to know that they follow the normal or not. Yani wo normal follow kar rahe hain ya nahi, aap unko variable window mein le aaiye. Then after that, click on statistics. Statistics pe click karenge, aap mean le lijiye, median, sum, you are interested in minimum, observation, maximum, and also skewness, kurtosis, because it is also to check the skewness and kurtosis also useful to know the normality of your data set. They are used to know the normality of a data set. Then click on continue. Ab click kar dijiye, click. After that, click on chart. Chart pe you are interested to know the normality of your data set through histogram. Click on histogram. Aap histogram pe click karenge. After that, aapko ek aur option aa jayega, that is with normal curve. Just click on it. Normal curve pe bhi aap click kar denge. Then click on continue. Continue pe click karne ke baad, after that you click on okay. अब क्लिक करेंगे, ये देखिए ब्रीफ समरी ऑफ योर डेटा सेट. ब्रीफ समरी आ गई, वैलिड 25 ऑब्जर्वेशंस हैं, मिसिंग कोई मिसिंग नहीं है, मीन आ गया, वेरिएंस आ गया, स्क्यूनेस कर्टोसिस, स्क्यूनेस वैल्यू आ गई, कर्टोसिस वैल्यू आ गई. स्क्यूनेस कर्टोसिस ये इसके थ्रू भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका नॉर्मल फॉलो कर रहा है या नहीं. मिनिमम ऑब्जर्वेशन, मैक्सिमम ऑब्जर्वेशन, हर एक की फ्रीक्वेंसी आ गई आपके पास, जो भी वेरिएबल्स हैं आपके. नाउ कम टू द हिस्टोग्राम. देखिए हिस्टोग्राम विद नॉर्मल कर्व हमने किया, तो हेल्थ स्कोर जनरली नॉर्मल फॉलो कर रहा है, आपका पर्सनालिटी स्कोर नॉर्मल फॉलो कर रहा है, एक्टिविटी स्कोर नॉर्मल फॉलो कर रहा है, एवरेज स्कोर नॉर्मल फॉलो कर रहा है. बट समटाइम्स योर समवन सेड दैट नो आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन योर हिस्टोग्राम, मे बी इट फॉलोज नॉर्मल, और मे बी इट सीम्स दैट इट इज लेफ्ट स्क्यूड, राइट स्क्यूड और लेफ्ट स्क्यू. सो जस्ट शो इट ऑन सम, अप्लाई सम टेस्ट, कि कुछ टेस्ट लगाइए, मुझे इससे नहीं समझ में आ रहा है, या पी वैल्यू के थ्रू आप बताइए. जनरली ये होता है कि भाई पी आप नॉर्मेलिटी आप हमें पी वैल्यू के थ्रू बताइए कि फॉलो कर रहा है या नहीं. तो अब आपको यहाँ पर डिफरेंट एस्पेक्ट यूज करना पड़ेगा, नॉर्मेलिटी टेस्ट विद प्लॉट्स. तो अब आपको नॉर्मेलिटी टेस्ट विद प्लॉट्स यूज करना पड़ेगा. तो ये सारी चीजें हिस्टोग्राम विद नॉर्मल कर्व, अगर वहां से वो सेटिस्फाइड है देन इट्स ओके, अदरवाइज यू हैव टू यूज द नॉर्मेलिटी टेस्ट विद प्लॉट्स. तो नॉर्मेलिटी टेस्ट विद प्लॉट्स के लिए स्क्यूनेस कर्टोसिस तो एक मेथड है, हिस्टोग्राम भी एक मेथड है, बट आफ्टर दैट यू कैन सेलेक्ट
कॉल्मोग्रोव केएस टेस्ट और शैप्रोविक्स टेस्ट, कॉल्मोग्रोव स्मिर्नोव टेस्ट और शैप्रोविक्स टेस्ट, दीज टेस्ट आर यूज फॉर योर नॉर्मेलिटी टेस्ट। तो इनके थ्रू आप बता सकते हैं योर डेटा फॉलो नॉर्मल और नॉट। तो कैसे ये इसको हम चेक करेंगे, उन सारी चीजों को जो भी हमने, जो भी वेरिएबल्स हैं, पर्सनालिटी स्कोर, एवरेज स्कोर और हेल्थ स्कोर, अगर हम इसका नॉर्मेलिटी प्लॉट थ्रू टेस्ट चेक करें नॉर्मेलिटी, तो किस तरह हम परफॉर्म करेंगे। गो टू एनालाइज, जस्ट क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव एंड गो टू एक्सप्लोर। देखिए, गो टू एनालाइज, क्लिक ऑन एनालाइज, एनालाइज पे जाएंगे, देन गो टू डिस्क्रिप्टिव एंड यू गेट सम ऑप्शंस हियर, जस्ट क्लिक ऑन इट, एक्सप्लोर, एक्सप्लोर पे क्लिक करेंगे, जस्ट रिसेट ऑल दीज वैल्यूज। यू आर इंटरेस्टेड टू नो द नॉर्मेलिटी टेस्ट ऑन डिफरेंट हेल्थ स्कोर, यू आर इंटरेस्टेड टू नो द नॉर्मेलिटी ऑफ हेल्थ स्कोर। सपोज यू आर इंटरेस्टेड इन सिंगल वैल्यू, हेल्थ स्कोर में आपको पता करना है कि नॉर्मेलिटी फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, जस्ट क्लिक ऑन हेल्थ स्कोर एंड पुट इन ऑन डिपेंडेंट लिस्ट, क्लिक ऑन स्टैटिस्टिक्स, डिस्क्रिप्टिव इज फाइन। प्लॉट्स, प्लॉट्स में देखिए, अनक्लिक ऑन स्टेम लीफ, क्योंकि ये स्टेम एंड लीफ प्लॉट आप इंटरेस्टेड नहीं है, हिस्टोग्राम में आप इंटरेस्टेड नहीं है, आपको अप्लाई करना है नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट, क्लिक ऑन नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट। अब यहाँ नॉर्मेलिटी प्लॉट विद टेस्ट, रीजन वही है, केएस टेस्ट और शैप्रोविक टेस्ट टू यूज द नॉर्मेलिटी ऑफ योर डेटा सेट, क्लिक ऑन कॉन्टिन्यू, कॉन्टिन्यू कर देंगे, देन क्लिक ऑन ओके। अब देखिए यहां पर, अब हमने टेस्ट फॉर नॉर्मेलिटी अप्लाई किया, देखिए केएस टेस्ट और शैप्रोविक्स टेस्ट, किसका, हेल्थ स्कोर का। हेल्थ स्कोर इज योर वेरिएबल एंड यू हैव, यू आर इंटरेस्टेड टू नो द दैट हेल्थ स्कोर फॉलो नॉर्मल और नॉट, फॉलो नॉर्मेलिटी और नॉट। तो आपकी जो पी वैल्यू है, ये जो दिख रही है ना आपको, सिग्निफिकेंट 0.200 इज योर पी वैल्यू, ये पी वैल्यू है जनरली, और पी वैल्यू, अगर पी वैल्यू इज लेस देन अल्फा, मींस अल्फा बाय डिफॉल्ट 5%, यानी 0.05, अगर पी वैल्यू लेस देन अल्फा है, दैट मींस वी रिजेक्ट आवर हाइपोथेसिस, बट पी वैल्यू यहां पर 0.2 से 0.05 से ज्यादा है, दैट इज 0.2, सो वी एक्सेप्ट आवर नल हाइपोथेसिस। और नल हाइपोथेसिस क्या थी हमारी, कि हेल्थ स्कोर फॉलोज नॉर्मल नॉर्मेलिटी, और अल्टरनेट क्या थी, कि इट डज नॉट फॉलो द नॉर्मेलिटी, ये डेटा इज नॉर्मल और डेटा इज नॉट नॉर्मल। तो हाइपोथेसिस थी आपकी डेटा इज नॉर्मल, और अल्टरनेट थी डेटा इज नॉट नॉर्मल। तो आपका यहाँ पर अकॉर्डिंग टू पी वैल्यू, हेयर वी चेक दैट इट इज ग्रेटर देन अल्फा, दैट इज 0.05, 0.2 इज ग्रेटर देन 0.05, सो वी एक्सेप्ट आर नल हाइपोथेसिस एंड ऑन द बेसिस ऑफ केएस टेस्ट वी कैन टेल यू दैट आर डेटा हेल्थ स्कोर फॉलोज नॉर्मल नॉर्मेलिटी। और शैप्रोविक्स के थ्रू भी आप देख सकते हैं कि ये भी 0.05 से ज्यादा है, तो ये भी हमारा नॉर्मेलिटी को फॉलो कर रहा है। तो ये नॉर्मेलिटी चेक करने के लिए हम इन टेस्ट का यूज कर सकते हैं, केएस टेस्ट और शैप्रोविक्स टेस्ट को। फर्दर अगर हम मूव करें डिस्क्रिप्टिव डेटा एनालिसिस, हमारी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स भी हो सकती है, टेस्टिंग्स भी हो सकती है। तो डेटा एनालिसिस में भी डिस्क्रिप्टिव और इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स। तो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में हम इंटरेस्टेड है मीन, मीडियन, रेंज, स्टैंडर्ड डेविएशन, क्वार्टाइल, स्क्यूनेस, कर्टोसिस। और ग्राफिकल स्टडी अगर हम करें तो हिस्टोग्राम, पार, बाई, पाई चार्ट, स्कैटर डायग्राम, बार चार्ट, सो दीज आर कम्स इन द कैटेगरी ऑफ डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। और अगर इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स में बात करें तो दो पार्ट में है, एस्टिमेशन एंड हाइपोथेसिस टेस्टिंग। हाइपोथेसिस टेस्टिंग में हम यूज करते हैं आपकी इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स में टी टेस्ट, काई टेस्ट, एफ टेस्ट, ये सारी चीजें हमारी एनोवा, ये सारी चीजें हमारी इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स में आ जाती हैं। इफ वी आर इंटरेस्टेड इन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ऑफ आर डेटा सेट, अगर हम इंटरेस्टेड हैं कि हमें मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन और सारी डिस्क्रिप्टिव वैल्यूज चाहिए अपने डेटा सेट की, तो किस तरह हम फाइंड आउट करेंगे। जस्ट क्लिक ऑन एनालाइज, एनालाइज के बाद हम डिस्क्रिप्टिव में जाएंगे, क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव एंड आफ्टर दैट अगेन क्लिक ऑन राइट हैंड सेक्शन, दैट इज डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव में जाएंगे। अब आप इंटरेस्टेड हैं जेंडर ऑफ अ पर्सन के डिस्क्रिप्टिव में, जस्ट क्लिक ऑन इट, रिलीजन ऑफ अ पर्सन में डिस्क्रिप्टिव क्लिक ऑन इट, एज ऑफ अ पर्सन, हेल्थ स्कोर डिस्क्रिप्टिव, एक्टिविटी स्कोर, ये सारी वैल्यूज, यानी जो भी वैल्यूज हैं,
जो भी वॉट एवर बी योर वैल्यूज, आप जिसमें भी इंटरेस्टेड है जो भी वैल्यूज में, वो आप क्लिक करके वेरिएबल विंडो में ले आएंगे एंड क्लिक ऑन ओके। अब ये देखिए डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में जैसे ही हमने किया, आपका ब्रीफ समरी आ गया, डिस्क्रिप्टिव आ गई स्टैटिस्टिक्स, जेंडर ऑफ अ पर्सन 25 है टोटल, वन मिनिमम है, दो मैक्सिमम है, मिनिमम मीन वैल्यू 1.44, स्टैंडर्ड डेविएशन 0.507, यानी हर एक वेरिएबल का आपका ब्रीफ स्ट्रक्चर आ गया, ब्रीफ समरी ऑफ योर डेटा सेट यहाँ पर आ गया विद मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन। तो आप डिस्क्रिप्टिव अगर आपको पता करना है, जस्ट क्लिक ऑन एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, देन अगेन क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव एंड वॉट एवर वी, जस्ट क्लिक ऑन द वेरिएबल इन विच यू आर इंटरेस्टेड। तो इंटरेस्टेड है उसको क्लिक करिए एंड उसको लेकर के आइए वेरिएबल विंडो में क्लिक करके, और देन ओके कर दीजिए, तो आपको डिस्क्रिप्टिव मिल जाएगा अपने डेटा सेट का, अपने वेरिएबल का। नेक्स्ट है हमारे पास डिस्क्रिप्टिव के बाद, अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि जो हमारा डेटा सेट है अगर हमें मेल और फीमेल के अकॉर्डिंग पता चल जाए, यानी ग्रुपिंग, भाई हमारा डेटा सेट है, अगर हमारा जो आउटपुट है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है, अगर वो हमारी मंथली इनकम के अकॉर्डिंग या जेंडर के अकॉर्डिंग अगर हमारी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स फाइंड आउट हो जाए, तो किस तरह हम फाइंड आउट करेंगे? सो व्हाट वी डू, जस्ट क्लिक ऑन डेटा, डेटा में करेंगे, सबसे पहले क्लिक करेंगे डेटा पर, क्लिक ऑन लास्ट वन, थर्ड वन, लास्ट थर्ड, स्प्लिट फाइल, स्प्लिट फाइल इसलिए करेंगे बिकॉज वी ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप्स, क्लिक ऑन ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप्स। अब हमने अपने फाइल को स्प्लिट करना है अकॉर्डिंग टू जेंडर, यानी हम इंटरेस्टेड हैं आउटपुट में डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में अकॉर्डिंग टू आर जेंडर, जेंडर के अकॉर्डिंग क्लिक करेंगे जेंडर ऑफ अ पर्सन और ओके कर देंगे। अब देखिए हमारे पास जो आउटपुट है, अब देखिए लिख के आ रहा है, यहाँ पर शो हो रहा है स्प्लिट फाइल सेपरेट बाय जेंडर, जेंडर के अकॉर्डिंग, तो हमने यहाँ पर सेपरेट कर दिया। अब क्या करेंगे, नाउ वी आर अगेन इंटरेस्टेड इन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, डिस्क्रिप्टिव, गो टू एनालाइज, क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव, अगेन क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। अब डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में हमने क्लिक किया और हम इंटरेस्टेड है रिलीजन ऑफ अ पर्सन, जेंडर वाइज, एज ऑफ अ पर्सन में नहीं इंटरेस्टेड है, हेल्थ स्कोर में इंटरेस्टेड है, जो भी हम वैल्यूज में इंटरेस्टेड है उनको वेरिएबल विंडोज में ले आएंगे, देन क्लिक ऑन ओके। अब देखिए हमारे पास जेंडर ऑफ अ पर्सन मेल, मेल के अकॉर्डिंग हमारे पास डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स आ गए, यानी 14 मेल है, उनका मीन आ रहा है 1, स्टैंडर्ड डेविएशन 0, रिलीजन 14 मेल है, रिलीजन उनका मैक्सिमम मीन वैल्यू 2.21, यानी मेल वाइज हमने हर एक वेरिएबल्स को, हर एक वैल्यूज का जेंडर वाइज हमने बाइफर्केशन कर दिया, आउटपुट हमारा जेंडर वाइज है। देखिए लिखा हुआ है जेंडर ऑफ अ पर्सन अकॉर्डिंग टू मेल, जेंडर ऑफ अ पर्सन अकॉर्डिंग टू फीमेल, तो वी गेट द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स अकॉर्डिंग टू आर जेंडर। आप मंथली इनकम भी कर सकते हैं, यानी जो भी आप मंथली इनकम करना चाहें तो वहां पर ऑर्गेनाइज आउटपुट, यानी जो भी डेटा सेट है आपका, क्लिक ऑन डेटा, गो टू स्प्लिट फाइल एंड यहां पर जो है ग्रुप बेस्ड ऑन, यहां पर क्लिक किया आपने, थर्ड ऑप्शन को क्लिक किया ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप, जस्ट क्लिक ऑन इट, फिर आपने जेंडर ऑफ अ पर्सन को ग्रुप बेस्ड ऑन में जेंडर ऑफ अ पर्सन को कंसिडर किया, आप यहां पर मंथली इनकम को भी कंसिडर कर सकते हैं, तो जो जैसा कंसिडर करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपको आउटपुट मिलेगा। जब आप इसको परफॉर्म कर लेंगे तो नाउ अगेन यू रिसेट योर डेटा, रिसेट करेंगे देन ओके, अब आपको डेटा आपका ओरिजिनल फॉर्म में मिल जाएगा। यहाँ पे लिख करके आ रहा है, देखिए यू कैन इजिली सीन हियर दैट स्प्लिट फाइल इज ऑफ, स्प्लिट फाइल ऑफ हो गई है। फर्दर इस तरह से हम जेंडर वाइज और ग्रुपिंग वेरिएबल के अकॉर्डिंग हम मेल फीमेल और मंथली इनकम के अकॉर्डिंग हम अपना डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये एक एग्जांपल है जैसे ऑलरेडी मैं शो कर चुका। अगर आप इंटरेस्टेड हैं ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं अपने डेटा सेट को, सपोज यू आर इंटरेस्टेड टू ट्रांसफॉर्म योर वेरिएबल विद अ न्यू वेरिएबल, यानी आप किसी एक नए वेरिएबल आप फाइंड आउट करना चाहते हैं और दो वेरिएबल को ऐड करना चाहते हैं, तो किस तरह करेंगे? जस्ट क्लिक ऑन ट्रांसफॉर्म, देखिए आपको दिख रहा है यहाँ ट्रांसफॉर्म पे क्लिक किया, ट्रांसफॉर्म करने के बाद कंप्यूट वेरिएबल, यानी फर्स्ट क्लिक ऑन ट्रांसफॉर्म देन गो टू कंप्यूट वेरिएबल, कंप्यूट वेरिएबल में आप इंटरेस्टेड किसमें है, आप नया वेरिएबल जनरेट करना चाहते हैं, नया वेरिएबल आप इंटरेस्टेड है न्यू वेरिएबल HS2 कर दें, HS2 न्यू वेरिएबल नेम आपने उसको मेंशन कर दिया, न्यू वेरिएबल
वेरिएबल नेम एच एस टू। अब क्या करना है आपको, नया वेरिएबल कैसे जनरेट करना है, नए वेरिएबल के लिए आपने क्या किया, न्यू वेरिएबल के लिए आप इंटरेस्टेड है, आपने सोचा कि दो वेरिएबल को क्लब करके हमने नया वेरिएबल फॉर्म करना है। तो नया वेरिएबल सपोज हेल्थ स्कोर, आपको हेल्थ स्कोर आपने, आप हेल्थ स्कोर को ऐड करना चाहते हैं और पर्सनालिटी स्कोर को, तो हेल्थ स्कोर को यहाँ ले आए हेल्थ स्कोर, और किस तरह करना है उनको ऐड करना है, ऐड करना है तो जस्ट क्लिक ऑन प्लस साइन, देन पर्सनालिटी स्कोर को आप ऐड करना चाहते हैं, यानी जो भी आप जिसको भी ऐड करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर न्यू वेरिएबल फॉर्म कर सकते हैं। तो क्लिक कर दिया, देन आफ्टर दैट क्लिक ऑन ओके, आपने क्लिक किया ओके किया, एक नया वेरिएबल एच एस टू जनरेट हो गया आपके डेटा सेट में। किस तरह, जस्ट आपको अगेन डेटा सेट अगर आपको फाइंड करना है, क्लिक ऑन विंडो, क्लिक ऑन फाइनल डेटा सेट। अब देखिए यहाँ पर न्यू वेरिएबल जनरेट हो गया एच एस टू जनरेट हो गया, वेरिएबल व्यू में देखिए आप एच एस टू न्यू वेरिएबल जनरेट हो गया। कैसे जनरेट हुआ, आपने क्या किया, हेल्थ स्कोर और पर्सनालिटी स्कोर को ऐड कर दिया जो एच एस टू कहलाया, एच एस टू को आपने ऐड किया, आपने देखा कि नहीं हमें अगर इन दो वेरिएबल्स को ऐड करना हो और हमें फर्दर स्टडी में अपने जरूरत है, सो यू कैन कंप्यूट न्यू वेरिएबल बाय यूजिंग द फंक्शन ऑफ ट्रांसफॉर्म एंड कंप्यूट वेरिएबल। तो आप इस तरह से न्यू वेरिएबल जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन इज इंपॉर्टेंट पार्ट इज हाइपोथेसिस टेस्टिंग। हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होती है, हाइपोथेसिस टेस्टिंग, हाइपोथेसिस इज सम स्टेटमेंट और assertion अबाउट the पॉपुलेशन। कोई भी स्टेटमेंट जो आप पास कर रहे हैं अपनी पॉपुलेशन के रिगार्डिंग, योर पॉपुलेशन मीन्स जो भी आप रिसर्च स्टडी कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, जो भी पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग आपकी हाइपोथेसिस फॉर्म होगी। अब दो हाइपोथेसिस होती हैं, नल हाइपोथेसिस एंड अल्टरनेट हाइपोथेसिस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपकी रिसर्च ऑब्जेक्टिव होगी वो जनरली आपकी रिसर्च ऑब्जेक्टिव होगी, जो आप फाइंड करना चाहते हैं, जो आपकी प्रॉब्लम है, जो आपका ऑब्जेक्टिव है, वो अल्टरनेट हाइपोथेसिस होगा, और उसके बेसिस पे जो नल हाइपोथेसिस आप फॉर्म करेंगे, यहां हम कह रहे हैं कि रिसर्च अल्टरनेट एच ए और एच वन, रिसर्च हाइपोथेसिस और अल्टरनेट हाइपोथेसिस, व्हाट वी एम टू गैदर एविडेंस ऑफ, और सेकेंड वन टिपिकली दैट देयर इज अ डिफरेंस इफेक्ट और रिलेशनशिप, लेस देन ग्रेटर देन नॉट इक्वल टू, ये सारी चीजें आपकी अल्टरनेट हाइपोथेसिस में आती है। नल हाइपोथेसिस मींस हाइपोथेसिस टू बी टेस्टेड, जिसको हम टेस्ट करना चाहते हैं। देखिए प्रॉब्लम जनरली कहाँ अराइज होती है, कि जब हम अपनी रिसर्च प्रॉब्लम जनरेट करते हैं, रिसर्च प्रॉब्लम जो भी हमारी होती है सोशल साइंस में, ये आर्ट में या कहीं भी आप यूज कर रहे हैं, अगर जहाँ पे रिस्पॉन्स का काम है, वेयर द रिसर्चर्स कलेक्ट दी इंफॉर्मेशन थ्रू डिफरेंट रिस्पॉन्डेंट्स, तो उनमें एक चीज बहुत क्लियर होना चाहिए कि ऑब्जेक्टिव आपका क्लियर होना चाहिए, क्योंकि अगर ऑब्जेक्टिव नहीं क्लियर है तो उसका इम्पैक्ट, ऑब्जेक्टिव जब क्लियर नहीं होता है तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है आपकी एनालिसिस पर, क्योंकि तब अगर हम पूछते हैं आपसे कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है और आप ऑब्जेक्टिव नहीं प्रॉपरली बता पाते हैं तो प्रॉब्लम होती है टेस्टिंग की। ये टी टेस्ट जनरली आते हैं, टी टेस्ट हमें इम्प्लीमेंट करना है, एफ टेस्ट या काई टेस्ट लगाना है, इस तरह नहीं लगता है। ऑब्जेक्टिव क्या है उस पर बेस्ड होता है कि कौन सा टेस्ट हम अप्लाई करेंगे और कौन सा टेस्ट अप्लाई नहीं करेंगे। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव ही आपका हाइपोथेसिस को क्लियरली डिफाइन करता है। अब उसमें आ जाता है सबसे पहला टी टेस्ट। टी टेस्ट जनरली हम यूज करते हैं, टी टेस्ट फॉर सिंगल मीन, टी टेस्ट फॉर इंडिपेंडेंट सैंपल, इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट यानी डिफरेंसेस, और थर्ड वन इज दी पेयर टी टेस्ट। तो फर्स्ट अगर हम करेंगे टी फॉर सिंगल मीन, टी टेस्ट फॉर सिंगल मीन अप्लाई करने के लिए टी टेस्ट हम तभी अप्लाई करेंगे, फर्स्ट एंड इम्पॉर्टेंट कंडीशन योर डेटा मस्ट बी नॉर्मल, यानी वेरिएबल ले रहे हैं वो डेटा नॉर्मेलिटी फॉलो करनी चाहिए, डेटा रैंडम हो, डेटा नॉर्मल फॉलो करे। तो सपोज अगर हम एग्जाम्पल लें टी टेस्ट फॉर सिंगल मीन की, एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज सपोज टू बी 55, यानी एवरेज हेल्थ स्कोर नॉर्मल पर्सन की 55 है। सपोज कर रहे हैं हेल्थ स्कोर ऑफ 12% फ्रॉम अ कम्युनिटी हुज लिविंग कंडीशन आर सस्पेक्टेड ऑफ कॉजिंग पुअर हेल्थ स्कोर आर रिकॉर्डेड इन हेल्थ डेटा फाइल, यानी जो अभी हमारी हेल्थ डेटा फाइल है, हेल्थ स्कोर है उसका नॉर्मल स्कोर, नॉर्मल पर्सन का जो हेल्थ स्कोर 55 होना चाहिए, लेकिन पुअर लिविंग कंडीशन की वजह से क्या आप इस चीज को जस्टिफाई कर पा रहे हैं, डू द डेटा जस्टिफाई द सस्पिशंस रिगार्डिंग द हेल्थ स्कोर ऑफ द कम्युनिटी। तो हमें चेक करना है हाइपोथेसिस क्या है, एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज 55,
क्योंकि 55 है नल हाइपोथेसिस, नल हाइपोथेसिस है हमारी कि एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज 55, अल्टरनेट हाइपोथेसिस है एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज लेस देन 55. अल्टरनेट ये कह रहे हैं डू द डेटा जस्टिफाई द सस्पिशन रिगार्डिंग द हेल्थ स्कोर ऑफ द कम्युनिटी, यानी लेस देन 55 होगा या जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं. तो इसको अगर हमें चेक करना है टी टेस्ट अप्लाई करने के लिए, सबसे पहले आपको हेल्थ स्कोर यानी हेल्थ की बात चल रही है और हेल्थ स्कोर के रिगार्डिंग क्वेश्चन है आपका, तो यू हैव टू चेक दैट हेल्थ स्कोर इज फॉलो नॉर्मल और नॉट. तो सबसे पहले नॉर्मेलिटी चेक करने के लिए आपने क्या किया, गो टू एनालाइज, क्लिक ऑन डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स, देन आफ्टर दैट गो टू एक्सप्लोर हेल्थ स्कोर. आपके पास इस तरह से डेटा सेट था, गो टू हेल्थ स्कोर, हेल्थ स्कोर चेक किया. नाउ क्लिक ऑन प्लॉट्स बिकॉज यू आर इंटरेस्टेड इन नॉर्मेलिटी प्लॉट्स, क्लिक ऑन नॉर्मेलिटी प्लॉट्स विद टेस्ट, कंटिन्यू, देन ओके. अब देख रहे हैं आप, सॉरी शायद मैंने रीसेट नहीं किया फाइल को, नहीं नहीं रीसेट कर दिया, एक मिनट जस्ट चेक इट. ओके ओके रीसेट इज हियर, रिसेट हो चुका है. देखिए नॉर्मेलिटी टेस्ट जब हमने चेक किया तो हेल्थ स्कोर की वैल्यू आ रही है 0.200, दैट इज विच इज ग्रेटर देन अल्फा. सो वी एक्सेप्ट आवर नल हाइपोथेसिस दैट हेल्थ स्कोर फॉलो द नॉर्मेलिटी कंडीशंस, यानी डेटा फॉलो हेल्थ स्कोर फॉलो द नॉर्मल, और अगर लेस देन होती अल्फा से तो हम कहते हैं कि डेटा डज नॉट फॉलो द नॉर्मेलिटी कंडीशंस, यानी डेटा नॉन नॉर्मल है. तो यहां पर हमें टेस्ट हो गया कि डेटा नॉर्मल है. अब हम अप्लाई कर सकते हैं टी टेस्ट. टी टेस्ट अप्लाई करने के लिए जस्ट क्लिक ऑन एनालाइज, वन सैंपल टी टेस्ट की बात चल रही है, टी टेस्ट फॉर सिंगल टेस्ट सिंगल मीन, जस्ट क्लिक ऑन एनालाइज, एनालाइज पे गए, क्लिक ऑन कंपेयर मीन्स, कंपेयर मीन्स में देन वी गेट डिफरेंट ऑप्शंस, क्लिक ऑन वन सैंपल टी टेस्ट, वन सैंपल टी टेस्ट पे हम क्लिक करेंगे. अब आप इंटरेस्टेड है किसमें, हेल्थ स्कोर में, जस्ट क्लिक ऑन हेल्थ स्कोर एंड इट कम्स इन द हेल्थ स्कोर एज ए टेस्ट वेरिएबल, टेस्ट वेरिएबल आपका हो गया हेल्थ स्कोर. अब यहां पर टेस्ट वैल्यू क्या है, देखिए टेस्ट वैल्यू आपके क्वेश्चन में 55, एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज 55, तो आप क्या करेंगे, हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन 55 है, आपने यहां पे पुट किया 55 वैल्यू, टेस्ट वैल्यू में एज ए 55, 40 है तो 40 लिख दीजिए, 60 है, जो भी आपकी क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग आप पुट कर दें, क्लिक ऑन ओके. अब आपने जब क्लिक किया तो देखिए वन सैंपल टी टेस्ट में हेल्थ स्कोर आपको पी वैल्यू कितनी मिली, 0.021, ये टू टेल टेस्ट है, साइन टू टेल्ड, देखिए टू टेल टेस्ट है यहां पर 0.021, यानी नल हाइपोथेसिस इसके अकॉर्डिंग 0.021 है, लेकिन यहां पर टू टेल्ड है, टू टेल्ड है, इसलिए हम यहां पर इस वैल्यू को कंसीडर नहीं करेंगे. प्रॉब्लम क्यों हो रही है, क्योंकि देखिए एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ अ नॉर्मल पर्सन इज लेस देन 55 है, लेस देन और ग्रेटर देन जब होता है हमारे पास अल्टरनेट हाइपोथेसिस, सो वन टेल्ड होता है, वन टेल्ड टेस्ट होता है, अगर नॉट इक्वल टू का केस होता है तब टू टेल्ड होता है, लेकिन हमारे पास लेस देन 55 है, यानी लेस देन है, लेस देन की कंडीशन आ रही है, तो हम इसको डिवाइड करेंगे, वन टेल्ड है तो डिवाइड बाई टू कर देंगे, तो जो भी वैल्यू आएगी अगर 5% से कम है तो नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेंगे, अगर ग्रेटर है पी वैल्यू, वो जो वैल्यू डिवाइड करने के बाद आ रही है तो हम उसे रिजेक्ट, ग्रेटर आ रही है अगर पी वैल्यू तो हम सॉरी हाँ पी वैल्यू तो हम रिजेक्ट कर देंगे अपनी नल हाइपोथेसिस को. तो जैसी वैल्यू आ रही है उसके अकॉर्डिंग हम अपनी नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट और रिजेक्ट करेंगे. तो ये टी टेस्ट फॉर सिंगल मीन हम परफॉर्म करते हैं. नेक्स्ट आता है हमारा इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट. इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट, जनरली इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट होता है हमारा जब हमारे पास, जब हम कंपेयर करना है हमें दो पॉपुलेशन को, दो स्टूडेंट्स को. सपोज एग्जांपल अगर हम कंसीडर करें विद रिफरेंस टू आर हेल्थ डेटा, सपोज वी विश टू टेस्ट देयर इज एनी सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन मीन हेल्थ स्कोर ऑफ मेल एंड फीमेल. यानी अब हमारे पास जो भी हेल्थ ग्रुप है, जो हमारे पास हेल्थ स्कोर है, उसमें हमें चेक करना है कि मेल का जो हेल्थ स्कोर है और फीमेल का जो हेल्थ स्कोर है उनमें कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस है या नहीं. तो नल हाइपोथेसिस हो गई, देयर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन मेल्स एंड फीमेल विद रिस्पेक्ट टू एवरेज हेल्थ स्कोर, और अल्टरनेट हो गई, देयर इज अ सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन मेल एंड फीमेल हेल्थ एवरेज हेल्थ स्कोर. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट वी डिवाइड ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप. तो सबसे पहले हमें ग्रुप्स में स्प्लिट कर लेना है अपने डेटा सेट को. हेल्थ स्कोर की नॉर्मेलिटी हम ऑलरेडी चेक कर चुके हैं,
तो सबसे पहले हम चेक कर लेंगे अपने डेटा सेट को कि हमारा फाइल को हम स्प्लिट कर लेंगे अकॉर्डिंग टू आर जेंडर। तो देखिए हम जेंडर के वाइज, जेंडर वाइज अगर हम स्प्लिट करें अपने डेटा सेट को, गो टू डेटा, क्लिक ऑन यस, एनी क्वेश्चंस? यस सीलम, एनी क्वेरी यू हैव? यू आर नॉट ऑडिबल। चलिए देखिए, तो सबसे पहले हम डेटा को स्प्लिट करेंगे कि जो मेल और फीमेल के अकॉर्डिंग हमारा हेल्थ स्कोर नॉर्मेलिटी फॉलो कर रहा है या नहीं। सो क्लिक ऑन डेटा, गो टू स्प्लिट फाइल, एंड यू आर इंटरेस्टेड इन जेंडर ऑफ अ पर्सन, क्लिक ऑन ऑर्गेनाइज आउटपुट बाय ग्रुप्स, देन गो टू जेंडर ऑफ अ पर्सन, क्लिक ओके। अभी देखिए, सॉर्ट केसेस बाय जेंडर, स्प्लिट फाइल सेपरेटेड बाय जेंडर। अगेन हम चेक करेंगे हेल्थ स्कोर को कि ये हेल्थ स्कोर हमारा फॉलो कर रहा है या नहीं। तो हेल्थ स्कोर देखिए, यहां पर फर्स्ट वी हैव टू क्लिक चेक द नॉर्मेलिटी ऑफ योर डेटा सेट। तो हेल्थ स्कोर हमें चेक करना है। हेल्थ स्कोर के लिए सबसे पहले हम अपनी डेटा सेट की नॉर्मेलिटी चेक करेंगे अकॉर्डिंग टू आर जेंडर। जेंडर के अकॉर्डिंग हम एनालाइज, गो टू डिस्क्रिप्टिव, क्लिक ऑन एक्सप्लोर, हेल्थ स्कोर एज ए डिपेंडेंट वेरिएबल, क्लिक ऑन प्लॉट, देन नॉर्मेलिटी टेस्ट, देन कॉन्टिन्यू, देन ओके। अभी देखिए हमारे पास जो डेटा सेट आया, मेल के लिए 0.09 नॉर्मल फॉलो कर रहा है। अगेन फीमेल के लिए अगर हम चेक करें, फीमेल डेटा सेट के लिए 0.035, नियर अबाउट 0.04, ये हमारा फॉलो नहीं कर रहा है डेटा सेट के लिए। तो नॉर्मेलिटी जनरली हम चेक कर लेते हैं अपना हेल्थ स्कोर अगर फॉलो कर रहा है, देन इट विल बी ओके। देन अगर हमें परफॉर्म करना है, अब यहां पर हमें चेक करना है कि इज देयर एनी सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन मेल्स एंड फीमेल विद रिस्पेक्ट टू एवरेज हेल्थ स्कोर और नॉट। μ1 = μ2, यानी फर्स्ट वन इज μ1 = μ2, सेकेंड अल्टरनेट इज μ1 ≠ μ2। μ1 इज मेल ऑफ द एवरेज हेल्थ स्कोर ऑफ मेल एंड μ2 इज द एवरेज हेल्थ स्कोर फॉर फीमेल। तो हमें जनरली ये चेक करना है। इसको चेक करने के लिए अगेन वी रीसेट आवर डेटा सेट। अगेन हम रीसेट करेंगे फाइल को, रीसेट कर देंगे, देन क्लिक ऑन ओके। रीसेट करने के बाद नाउ वी परफॉर्म आर टू सैंपल टी टेस्ट। जस्ट क्लिक ऑन कंपेयर मींस, गो टू इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट, टेस्टिंग वेरिएबल इज हेल्थ स्कोर, हेल्थ स्कोर पे क्लिक करेंगे। नाउ जेंडर इज योर ग्रुपिंग वेरिएबल। अब जेंडर पे क्वेश्चन मार्क आ रहा है, डिफाइन करेंगे हम, क्लिक वन फॉर मेल, टू फॉर फीमेल, कॉन्टिन्यू, देन क्लिक ओके। अब देखिए हमारे पास मेल और फीमेल के अकॉर्डिंग डेटा आ गया। अब यहां पर ये दिस वन इज योर इंपॉर्टेंट फाइल, इंडिपेंडेंट सैंपल टी टेस्ट, टू सैंपल इंडिपेंडेंट टेस्ट टी टेस्ट। अब यहां पर देखिए, टेस्ट लेवन टेस्ट फॉर इक्वालिटी ऑफ मीन्स। याद रखिए कि डेटा आपका नॉर्मल होना चाहिए इंडिपेंडेंट टू सैंपल टी टेस्ट में। योर डेटा इज रैंडम एंड अज्यूम टू बी नॉर्मल, और देयर वेरियंस इक्वल, अज्यूम टू बी वेरियंसेज आर इक्वल, इक्वल वेरियंसेज अज्यूम्ड। इसलिए हम यहाँ परफॉर्म करते हैं लेवन ए टेस्ट, यानी आपका वेरियंसेज आपका इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ पर हम लेवन ए टेस्ट परफॉर्म हो रहा है इक्वालिटी ऑफ वेरियंस के लिए। अब यहाँ पर देखिए 0.219 वैल्यू आ रही है लेवन ए टेस्ट की, यानी योर वेरियंसेज इज अज्यूम टू बी इक्वल और अज्यूम टू बी नॉट इक्वल। तो अज्यूम टू बी इक्वल में 0.219 विच इज ग्रेटर देन 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, तो हम कह सकते हैं कि हाँ यस योर वेरियंसेज आर अज्यूम टू बी इक्वल। अगर नहीं होंगे तो हम टी टेस्ट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये एक लेवन ए टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर हम टी टेस्ट अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए अब हम मूव करेंगे फर्दर पी वैल्यू चेक करने के लिए। यहाँ पर हमारा टू टेल्ड है, यहाँ पर वैल्यू आ रही है 0.944 विच इज ग्रेटर देन 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस। अब हम इसके बेसिस पर नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लेंगे क्योंकि 5% से ज्यादा है। सो वी एक्सेप्ट आर नल हाइपोथेसिस। तो इस केस में हमारी हाइपोथेसिस हो जाएगी एक्सेप्ट कर रहे हैं एच नॉट को, इसका मतलब है देयर इज
no significant difference between male and female with respect to average health score. नेक्स्ट आता है हमारा, लास्ट है पेयर टी टेस्ट. पेयर टी टेस्ट कब हम परफॉर्म करेंगे? जब हमारे पास सैंपल डिपेंडेंट होंगे, यानी बिफोर एंड आफ्टर, यानी सेम सैंपल पे प्री और पोस्ट टेस्ट अप्लाई किया जाए. यानी अगर हमें ड्रग की एफिशिएंसी पता करना है तो पहले हम टेस्ट कर लें 10 लोगों पर, फिर ड्रग उनको ड्रग की डोज दें, ड्रग दें उनको पार्टिकुलर, फिर उसका इफेक्ट हम चेक करें सेम सैंपल पर. यानी सेम सैंपल डिपेंडेंट होंगे तभी पेयरिंग होगी. तो पेयर टी टेस्ट सैंपल, योर सैंपल मस्ट बी डिपेंडेंट. तो प्री पोस्ट अगर जो टेस्ट इस तरह का होता है सेम सैंपल पर, तो हम पेयर टी टेस्ट यूज करते हैं. तो अगर हमें पता करना है कि हेल्थ स्कोर डेटा व्हेन इट सीम्स दैट पुअर लिविंग कंडीशन इज वन ऑफ द कॉज फॉर पुअर हेल्थ स्कोर, बेटर लिविंग कंडीशंस आर प्रोवाइडेड टू पीपल ऑफ दिस लोकेलिटी एंड आफ्टर अ मंथ अगेन देयर हेल्थ स्कोर्स आर रिकॉर्डेड. नाउ वी वांट टू टेस्ट देयर इज एनी इंप्रूवमेंट इन देयर हेल्थ आफ्टर प्रोवाइडिंग बेटर लिविंग कंडीशंस. यानी पहले हेल्थ स्कोर कुछ और था, फिर उनको हमने एक बेटर लिविंग कंडीशंस प्रोवाइड की, उसके बाद उनकी हेल्थ कंडीशंस में कुछ इंप्रूवमेंट आया. इसको चेक करने के लिए H naught होगी, there is no significant difference in the mean health score before and after providing better health living condition, और alternate हो जाएगी, there is a significant difference. किस तरह चेक करेंगे हम इनको? तो सबसे पहले हम health score और health score one दोनों की हम normality already चेक कर चुके हैं, normality plot के through starting में ही दोनों normal follow कर रहा है. then अब हम उन्हें analyze करेंगे. analyze करने के लिए first click on this analyze, go to compare means, then after that click on paired sample t-test. अब first variable आपका क्या है? health score, click on health score. second variable is new health score HS1, then click OK. अब हमने test perform किया, अब हमें value देखिए यहाँ मिली paired sample t-test की, p-value है 0.028 which is लेस देन 0.05, यानी अल्फा से बाय डिफॉल्ट जो 5% कंसिडर कर रहे हैं, यहाँ पी वैल्यू आ रही है 0.028 विच इज लेस देन 0.05. सो वी रिजेक्ट आर नल हाइपोथेसिस और हम कहेंगे इसके बेसिस पर कि हमारी जो लिविंग कंडीशंस हैं वो बेटर हुई हैं कब, जब हमने उन्हें बेटर लिविंग कंडीशंस प्रोवाइड कराई हैं तो उनका हेल्थ स्कोर इम्प्रूव हुआ है. यानी ये जो हाइपोथेसिस थी हमारी, इस हाइपोथेसिस को हमने रिजेक्ट कर दिया नल को, और हमने कहा देयर इज अ सिग्निफिकेंट डिफरेंस. मींस अगर हम उन्हें बेटर आफ्टर, जब हमने उन्हें बेटर हेल्थ प्रोवाइड किया, बेटर कंडीशंस प्रोवाइड की, तो हेल्थ स्कोर उनका इम्प्रूव हुआ है. तो आई थिंक टाइम के अकॉर्डिंग यहीं पर ही हम इसको कंप्लीट करते हैं, एंड करते हैं. और कुछ क्वेरी हो आपकी तो प्लीज, एनीवन. Anyone who is interested to know the any question regarding this? I think someone Seelam ji. Seelam Pramod Kumar. There and he is interested to ask something. अगर किसी को कुछ भी क्वेरी है तो कॉन्टेक्ट कर सकता है, मुझे मेल आई डी है मेरे, आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं रिगार्डिंग, या कोई एनालिसिस के रिगार्डिंग आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं. एनी वन यस एनी क्वेरी एनी वन Yes. Hello. You are not audible. No, I am not audible. गुलाब मैम ने अपना हैंड रेस किया था. इफ शी वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन एंड एनीवन एल्स, सीलम प्रमोद कुमार भी सर बहुत एक्टिव है ये शुरू से ही, और हर बार आज भी सब कुछ पूछना चाह रहे सीलम प्रमोद जी.
सीलम प्रमोद जी वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग गुलाना एंड अदर वन गुलराना मैम एंड अदर वन वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग ओके नो वन वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग सो आई थिंक वी शुड समराइज वी शुड एंड दिस सेशन दिस इज एक्सलेंट सेशन तो जिस तरह से सर ने डाटा एनालिसिस एंड स्टैटिकल एप्लीकेशन के बारे में जो जानकारी दी वो एक्सीलेंट तो थी दी मैं नहीं कह रहा ये सब आप लोग सारे लोग बता रहे हैं अपने कमेंट में इसका फीडबैक तो वर्कशॉप के लास्ट दिन फीडबैक फॉर्म में भेजूंगा बस एज ए टेम्प्रेरी हम लोग फीडबैक चाह रहे हैं कि हम लोगों के लेक्चर जो हो रहे हैं कैसे हो रहे हैं और हम इसमें क्या और इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं ताकि बहुत लोगों का फीडबैक आए किस तरह से हम इसमें और सुधार करते हैं कि लोगों ने इसका इसके बारे में कुछ बताया है तो उस पर भी बहुत गौर फिक्र की ज़रूरत है और हम कर रहे हैं उस पर हम लोग काम कर रहे हैं गुरु राना फौजा लिख रही है प्लीज प्रोवाइड टूडेज लेक्चर वीडियो मैम वी विल प्रोवाइड इट सून आफ्टर वन और टू डेज एक्चुअली वी आर नॉट एबल टू अपलोड दिस वीडियो टूडे तो जिस तरह से हम लोगों ने मतलब जिस तरह से हम लोगों ने ये वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज किया है हम लोगों का यही मकसद रहता है कि किसी भी तरह से जितने भी रिसर्च स्कॉलर्स हैं और जो लोग असिस्टेंट प्रोफेसर्स हैं और टीचर्स हैं तो वो उन लोगों को अवेयरनेस थोड़ा सा आए और वो कुछ सीखे कुछ जाने कुछ नया एक्स्ट्रा करें जिससे कि वो अपने स्टूडेंट्स को भी पढ़ा सके लेकिन सर ने जिस तरह से आज़म सर ने जिस तरह से आज लेक्चर किया और उसको समझ किया तो वो लेक्चर काफ़ी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाने वाला है चाहे वो स्टूडेंट्स हों चाहे वो स्कॉलर्स हों चाहे वो टीचर्स हों क्योंकि जो रिसर्च का एरिया है बहुत ही वास्ट एरिया है तो इसमें डाटा एनालिसिस एक बहुत इम्पोर्टेंट सेगमेंट है जब तक हम डाटा एनालिसिस के बारे में बहुत बारीकी से नहीं जानेंगे नहीं समझेंगे तो जो सोशल साइंसेस के जो सब्जेक्ट हैं उसमें रिसर्च बहुत पॉसिबल नहीं है जिस तरह से लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंसेस है तरह सोशल साइंस है इकोनॉमिक्स है और बहुत सारे सब्जेक्ट हैं एजुकेशन है जब हम इसमें कोई रिसर्च करते हैं किसी रिसर्च पर जाते हैं तो वहाँ पर हमें डाटा एनालिसिस की बहुत ज़रूरत है और बहुत सारे सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है तो सर ने जिस तरह से हमें टी टेस्ट के बारे में बताया है ना जिस तरह के SPSS के बारे में बताया तो ये भी अपने आप में एक बहुत ही उम्दा चीज़ है कि हम इतने शॉर्ट टाइम में इतना कुछ सीखने को मिल पा रहा है ये जो कोर्स है पूरा पूरा साल लग जाता है टीचर्स पूरे साल में इन सारे कोर्सेज को जितना प्रेजेंटेशन एक घंटे में समराइज करने की कोशिश की है आज़म सर ने उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है लेकिन एक साहब का भी मैसेज पढ़ा था मैंने तो उन्होंने ये कहा कि सर के पास टाइम बहुत कम है इसलिए सर बहुत जल्दी से इसको समअप कर रहे हैं जी वो सीलम साहब का सीलम प्रमोद कुमार का एक क्वेश्चन था जी सर ये सर रियल है कि थोड़ा सा हम लोग के पास टाइम की कमी रहती है क्योंकि हमारे पास एक घंटा होता है और हम आज का लेक्चर अमूमन एक घंटे से बहुत ज़्यादा हो गया है कई लोग हैं जो किसी वजह से नहीं जुड़ सके है ना तो कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कहते हैं कि लिंक नहीं मिल रहा है तो मैं सबको बताना चाहता हूँ कि जो लिंक है मैंने 5 डेज के लिंक को उनके मेल पर ईमेल आईडी पर मेल कर चुका हूँ अगर उनको कोई प्रॉब्लम है और किसी वजह से उनको लिंक नहीं मिल पाता है तो प्लीज़ पहले से इन्फॉर्म करें क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि ड्यूरिंग द सेशन मैं व्हाट्सएप को चेक नहीं कर पाता हूँ ना व्हाट्सएप चेक करता हूँ तो थोड़ा टाइम हो जाता है 10 मिनट 15 मिनट बाद तो ललित जी हमारे साथ जुड़े हैं ललित जी का मैंने अभी एक मैसेज देखा एक्चुअली उनका जो मैसेज था मैं थोड़ा सा लेट देख पाया तो इसकी वजह से उनको एक्चुअली क्या प्रॉब्लम क्या हो रही है प्रॉब्लम ये हो रही है कि जिस तरह से डिसअपीयरिंग का जो
उसमें फीचर आया है, तो जो मैसेज मैं आज भेज रहा हूँ वो जिस अपीयर हो जाता है 24 आवर्स के अंदर, तो इसकी वजह से वो वहाँ से चला जाता है, फिर दोबारा दोबारा भेजना पड़ता है। तो इसलिए प्लीजली काइंडली गो योर ईमेल आईडी एंड चेक देयर, देयर इज अवेलेबल, मतलब ऑल 5 डेज लिंक इज अवेलेबल देयर। और इसके अलावा बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि जो भी सेशन में सर ने पढ़ाया वो काफ़ी अच्छा था, बहुत कुछ थी, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फंडामेंटल, बहुत सारी बेसिक चीज़ें इस लेक्चर के थ्रू हमें समझ आई। और अब कल भी सर का लेक्चर है। सबसे बड़ी चीज़ है कि सर को फीवर, बहुत तेज़ फीवर आने की वजह, फीवर भी है उसकी वजह से भी सर ने पूरा लेक्चर दिया, और बड़ी जोश और खरोश के साथ दिया कि आप किसी को भी ये अंदाज़ा नहीं हुआ कि उनको किसी भी तरह से उनकी तबीयत खराब है। तो मैं सभी से गुजारिश करूंगा कि जो लोग अगर कोई क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, किसी भी तरह का कैसा भी क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, उनका मोस्ट वेलकम है ना, क्योंकि ये जो सेशन है इस तरह के सेशन हमेशा नहीं आते हैं। और जो हमारे पास टाइम है 5 मिनट्स, वी हैव द 5 मिनट, जो लोग अभी भी जिनके माइंड में इस डाटा एनालिसिस एंड स्टैटिकल एप्लीकेशन को लेके कोई क्वेश्चंस है तो वो प्लीज आस्क एनीथिंग। तो ललित जी, यहाँ पर ललित जी, आप यू वांट टू आस्क समथिंग? ललित जी, ललित उपाध्याय जी, आई थिंक ही इज नॉट लिसन टू मी। ललित उपाध्याय जी, यस ही इज हियर, हेलो वांट टू आस्क, हां ही वांट टू आस्क समथिंग, हेलो, ही इज, यस सर, यस। रफीक सर मैं माफी चाहूंगा, आज मैं थोड़ा लेट जुड़ पाया, वो पता नहीं कहाँ मेल वेल चेक करता रहा काफी देर तक, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया कि लिंक आपने वो भेज दिया था, कल भी मिस हो गया था लेकिन कल पूरा सेशन सुना था, आज मैं सर को मिस कर पाया क्योंकि ये बहुत इम्पोर्टेंट सेशन था, और मैं समझता हूँ कल भी सर का लेक्चर होगा शायद, यस सर, यस तो मैं बिल्कुल ध्यान रखूंगा। और अभी चूंकि इसका रिकॉर्डेड वर्जन वगैरह है या नहीं सर? जी थैंक सर, जी प्रोवाइड कर दूंगा, 1-2 दिन में इसको प्रिपेयर करके ना मैं आई प्रोवाइड। यू थैंक थैंक यू वेरी मच ललित जी। ललित जी इज द असिस्टेंट प्रोफेसर इन ज्ञान महाविद्यालय अलीगढ़। ही इज मोस्ट एक्टिव पर्सन एंड ही इज ऑल्सो सोशल वर्कर। तो थैंक यू वेरी मच एवरी वन थैंक यू फॉर, कल का मैंने टॉपिक भेजा है, टॉपिक है सर मेथड्स एंड टूल फॉर डाटा कलेक्शन बाई डॉक्टर आजम खान सर, डिपार्टमेंट स्टैटिक ऑपरेशन, सेम टाइम है। और अगर आप लोग एग्री करते हैं तो कल भी मैं कुछ टेक्निक्स को डिस्कस कर सकता हूँ आपसे। जी जी सर, मोस्ट वेलकम, जी सर, मोस्ट कुछ टेक्निक्स को मैं फिर से प्री टेस्ट को फिर से रिपीट कर सकता हूँ क्योंकि मिनिमम टाइम है इन 1 आवर, इट इज डिफिकल्ट टू अचीव ऑल दी थिंग्स बिकॉज स्टैटिस्टिक्स इज वन ऑफ द कॉर्नर एरिया, तो अगर आप कहेंगे तो मैं फिर से रिपीट कर सकता हूँ, जी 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 इट डिपेंड यू ऑल। यस सर, यस सर, जो भी रह गया सर आप कर सकते हैं, कुछ नहीं सर। और बस हम लोग समराइज करेंगे सर। थैंक यू वेरी मच फॉर द कमिंग, आपकी तबीयत खराब होने के बावजूद भी सर आपने इतना पढ़ाया, थैंक और यू बहुत बहुत आपकी शुक्रिया तबीयत, सर, थैंक यू सर, थैंक यू पार्टिसिपेंट का थैंक यू फॉर कमिंग हियर। सब लोग जुड़े, इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस से बहुत कुछ सीखने को मिलता है, एक्सपर्ट जो कुछ बताते हैं उससे बहुत ही नई चीज़ें, नई बात, नए आइडियाज है ना, नई टेक्नोलॉजी और रिसेंट में क्या चल रहा है सब कुछ हमें जानने को और सीखने को मिलता है ना, क्लास में है ना, बाहर हम लोग सीखते हैं जो सेमिनार वेमिनार और वर्कशॉप होते हैं, वर्कशॉप इसीलिए कराए जाते हैं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हो और इस टॉपिक और इस सारी चीज़ों के बारे में सीखें। तो एक बार फिर मैं आजम सर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, ललित जी आपका भी शुक्रिया, और जितने भी पार्टिसिपेंट जुड़े हैं, गुलराना मैम एंड सालिम जी एंड मोस्ट ऑफ ऑल पार्टिसिपेंट जो लेफ्ट कर गए हैं उनको भी सबको मैं थैंक यू कहना चाहता हूँ, और मैं आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद। थैंक यू, जी थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी थैंक मच, यू।